لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدنا علما ربي زدنا علما ربي زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم نفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. آج ہم شروع کریں گے 24واں پارہ جس کا نام ہے فمن اظلم تو اس سے بڑھ کر کون ظالم ہے. پچھلے پارے کا نام کیا تھا؟ اور اس کا مطلب کیا ہے؟ اور مجھے کیا ہے اور مجھے کیا ہے ربی کیا ہے ومن اظلم اور مجھے کیا ہے کہ میں اپنے اوپر اتنا ظلم کر رہا ہوں. جب میں اللہ تعالیٰ کی آیتیں میرے سامنے آ گئی ہیں اور میں پھر بھی اس کی بات نہیں مان رہی, کون سب سے بڑا ظالم ہے؟ وہ سب سے بڑا ظالم ہے جو دیکھتے بوجھتے اللہ تعالیٰ کو اپنے سامنے پاتے ہوئے بھی اس کو نہیں دیکھ پاتا, اس کی باتوں کو سن نہیں پاتا, اور اس کا دل سکتے میں گیا ہوا ہے اور غلاف ہے, جو ایک پردہ ہے جو اس کے دل پہ پردہ پڑا ہوا ہے. تو اللہ کہہ رہے ہیں کون ہے بڑا ظالم. فمن اظلم ممن کذب علی اللہ, اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے اور حق کو جھٹلائے جب وہ اس کے پاس آئے. کیا کافروں کا ٹھکانہ جہنم میں نہیں؟ اور وہ جو سچ لے کر تشریف لائے اور وہ جس نے اس کی تصدیق کی یہی پرہیزگار ہیں. ان کے لیے ان کے رب کے پاس ہر وہ چیز ہے جو یہ چاہیں گے, یہ نیک بندوں کا صلہ ہے تاکہ اللہ اس سے ان کے برے کام مٹا دے جو انہوں نے کیے اور انہیں ان کا اجر دے ان اچھے کاموں پر جو وہ کرتے تھے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وہ ظالم ہے جس پہ حق آ گیا, جس نے قرآن کھول لیا, اس نے پڑھ لیا, لیکن اس کے بعد اس نے عمل ہی نہیں کیا, اور جو جیسا کام کرے گا اس کو ویسے ہی ٹھکانہ ملے گا. اگر عمل کرو گے تو جنت الفردوس, جنت تمہارا مقدر ہوگی, میری رضا تمہارا مقدر ہوگی, اور اگر عمل نہیں کرو گے تو جہنم کا ٹھکانہ تمہارا انتظار کر رہا ہے. دوسری بہت ہی پر امید کرنے والی بات کیا ہے کہ اگر میری طرف آ جاؤ گے, توبہ کر لو گے, تو میں تمہارے برے کاموں کو اچھے کاموں سے چینج کر دوں گا, ریپلیس کر دوں گا. جو گناہ تم سے ہو گئے ہیں وہ دنیا کے سامنے نہیں لاؤں گا بلکہ ایک پردہ ڈال دوں گا. اور اگلی آیت کا شروع دیکھیں, علیس اللہ بکافن عبدہ, کیا اللہ اپنے بندے کو کافی نہیں؟ اگر کوئی ماں, اللہ کے لیے کوئی مثال نہیں ہے, اب ایک ماں اپنے بچے کے لیے پوری زندگی گلا دیتی ہے, اس کے بعد وہ اس کو ہر چیز پرووائڈ کرتی ہے, اور وہ بچہ اگر جا کے کسی اور سے کچھ مانگے تو ماں کہتی ہے میں تمہارے لیے کافی نہیں ہوں, کیا میں تمہیں ہر چیز پرووائڈ نہیں کر رہی, کیا یہ تمہیں انف نہیں ہے جو میں تمہیں پرووائڈ کر رہی ہوں. سیم وہی والا انداز ہے, کتنی محبت ہے. اللہ کہہ رہے کیا اللہ تمہیں کافی نہیں ہے؟ تمہارے لیے یہی بہت نہیں ہے کہ وہ تمہارا رب ہے؟ کتنی بڑی بات ہے جو اللہ نے ہمیں کہہ دی کہ اگر مجھ پہ توکل کرو گے میں تمہیں کافی ہو جاؤں گا. لیکن اگر توکل نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ گلہ ہے ایک انسان سے,
शिकवा है, जैसे पीछे अल्लाह ताला कहते हैं इन्होंने मेरी वैसी कदर नहीं की जैसे कदर करने का हक था, तो अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं क्या अल्लाह अपने बंदे को काफी नहीं, और वो तुम्हें अल्लाह के सिवा दूसरों से डराते हैं, और जिसे अल्लाह गुमराह करे इसके लिए कोई हिदायत देने वाला नहीं। एक शायर ने बहुत ही खूबसूरत नजम जो मेरी नजर से गुजरी, बहुत खूबसूरती से अल्लाह ताला से अपना कनेक्शन और एक ईमान वाले का कनेक्शन बताया है। शायर कहता है, जो तूने अल्लाह से लो लगाई तो दिल में खौफे जवाल कैसा, कि जिसकी कश्ती को थाम ले वो तो डूबने का ख्याल कैसा। रहीम वो है रहम भी उसका, अता भी उसकी करम भी उसका, ये तेरी शोहरत ये कामयाबी तो इसमें तेरा कमाल कैसा। जो आहटों की जबा भी समझे, आया भी समझे, नेहा भी समझे, जो जीत उसके कर्म से है फिर ये हारने का मलाल कैसा। क्यों सर की आंखों से ढूंढता है उसे जहानों की कैद में तू, जो करीब शहरक से भी हो उससे हिजर कैसा विसाल कैसा। जिसको देखेंगे जन्नती तो कहेंगे जन्नत तो कुछ नहीं है, तो सोच सकता नहीं है अहमद क्या होगा हुस्नो जमाल कैसा। जब अल्लाह ताला मिल जाते हैं तो जिंदगी में किसी और के मिलने की कोई हाजत नहीं रहती, तमाम चीजों का सर्कल और फोकस क्या बन जाता है, अल्लाह की जात। मेरी जीत भी उसकी, मेरी हार भी उसकी तरफ से, मेरी रोजी भी उसकी तरफ से, मेरी तंगी भी उसकी तरफ से, मेरी खुशी भी उसकी तरफ से, मेरी गमी भी उसकी तरफ से। लेकिन जब इंसान इसमें से किसी चीज में भी थोड़ा सा बैक ऑफ होता है और कोई और सहारा ढूंढता है तो अल्लाह क्या कहते हैं, क्या अल्लाह अपने बंदे को काफी नहीं। आज के बाद जब भी हो ना थोड़ा सा दिल परेशान और अल्लाह की तरफ से थोड़े से बैक ऑफ हो रहे हो, ईमान का लेवल थोड़ा सा लो हो रहा हो, तो इस आयत को याद कर लीजिएगा और कहिएगा अल्लाह ताला आप हमारे लिए काफी हैं, अल्लाह ही मेरे लिए काफी है, और वो तुम्हें अल्लाह के सिवा दूसरों से डराते हैं, और जिसे अल्लाह गुमराह करे इसके लिए कोई हिदायत देने वाला नहीं, और जिसे अल्लाह हिदायत दे इसे कोई बहकाने वाला नहीं है। क्या अल्लाह सब पर गालिब बदला लेने वाला नहीं, और अगर तुम इनसे पूछो आसमान और जमीन किसने बनाए तो जरूर कहेंगे अल्लाह ने। तुम फरमाओ भला बताओ कि जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पूछते हो, अगर अल्लाह मुझे कोई तकलीफ पहुंचाना चाहे तो क्या वो इसकी भेजी हुई तकलीफ को टाल देंगे, या अगर अल्लाह मुझ पर मेहरबानी फरमाना चाहे तो क्या वो इसकी मेहरबानी को रोक सकते हैं। तुम फरमाओ मुझे अल्लाह काफी है, कुल हस्बी अल्लाहु मुझे अल्लाह काफी है, या अल्लाह हम सबको आप ही काफी हैं, मुझे अल्लाह काफी है, तवक्कल करने वाले इसी पर भरोसा करते हैं। किस पे भरोसा करते हैं, लोगों पर, रिश्तेदारों पर, गैर अल्लाह के सहारों पर नहीं, वो किस पे भरोसा करते हैं, अल्लाह पे। और जब भी गम आता है तो क्या कहते हैं, मुझे मेरा अल्लाह ही काफी है। तुम फरमाओ ए मेरी कौम तुम अपनी जगह पर काम किए जाओ, मैं अपना काम करता हूँ, तो अनकरीब तुम जान लोगे किस पर आता है वो इजाब जो इसे रुसवा कर देते हैं और किस पर हमेशा का इजाब उतरता है। बेशक हमने हक के साथ तुम पर ये किताब लोगों की हिदायत के लिए उतारी। ये किताब किस लिए उतरी थी, अच्छे से गिलाफ में रखने के लिए, या टॉप ऑफ द शेल्फ रखने के लिए, या पकड़ के उसको पपिया करने से और इस पर कमर नहीं करनी और बहुत से रूल्स बनाने के लिए नहीं। किस लिए उतरी थी ये किताब, हिदायत के लिए उतारी, तो जिसने हिदायत पाई तो अपनी जात के लिए ही पाई, और जो गुमराह हुआ तो अपनी जान के खिलाफ ही गुमराह हुआ, और तुम इन पर कोई जिम्मेदार नहीं हो। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का हम पे इतना करम है कि अल्लाह ने हमें किसी और की जिम्मेदारी नहीं दी, क्योंकि हमसे तो अपनी पूरी नहीं पड़ी, अगर किसी और की पड़ जाती तो हम तो बर्बाद हो जाते। अल्लाह जानों को इसकी मौत के वक्त वफात देता है, और जो ना मरे इन्हें इनकी नींद की हालत में फिर जिस पर मौत का हुक्म फरमा देता है इसे रोक लेता है, और दूसरे को एक मुकर्ररा मुद्दत तक छोड़ देता है, बेशक इसमें जरूर सोचने वालों के लिए निशानियां हैं। जो हम सोते हैं ना ये भी आरजी मौत ही होती है, उसके बाद अगर अल्लाह चाहे तो हमारी रूह को लौटा दे और हम फिर जिंदा हो जाएं, और अगर चाहे तो रूह को अपने पास ही रख ले और हम उसके पास चले जाएं। क्या उन्होंने अल्लाह के मुकाबले में कुछ सिफारिशी बना रखे हैं। तुम फरमाओ क्या अगरचे वो किसी चीज के मालिक ना हो और ना कुछ समझ रखते हो। तुम फरमाओ तमाम शिफातों का मालिक अल्लाह ही है, इसी के लिए आसमानों और जमीन की बादशाही है, फिर तुम इसी की तरफ लौटाए जाओगे। और जब एक अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो आखिरत पर ईमान ना लाने वालों के दिल मुतनफर हो जाते हैं, और जब अल्लाह के सिवा औरों का जिक्र होता है तो इस वक्त वो खुश हो जाते हैं।
फैक्ट बताया गया है। बहुत से लोगों ने कहे कि दर्स में आए तो आगे से क्या कहते हैं, बहुत बोर होता है, मुझे नींद आ जाती है, मैं बहुत बोर होती हूँ, मैं नहीं जाना चाहती हूँ। और अगर उसी वक्त उन्हें कहो कि चलो आओ फलाने सिद्धा चलते हैं, वहां पे पार्टी हो रही है या फन फेयर लगता है, तो कहते हैं ओके ओके आओ चले, जल्दी जल्दी चले, फलाने को भी बुलाते हैं, फलाने को बड़ा मजा आएगा। ये एग्जाम्पल्स आप लोगों ने देखी होंगी अपने। और एक टाइम था कि अल्लाह माफ करे हमें कि दिल की हालत ऐसी थी कि दिल करता था खेल तमाशों में जाके बैठे रहें और अल्लाह की महफिलों में ना आए। क्यों? क्योंकि काम आज सुनने पड़ते थे। फिर दिल जो था वो मलामत करता था कि इसको फॉलो करो, और अंदर से नफ्स क्या कहता था, नहीं नहीं इसको कैसे फॉलो करोगी, तुम्हारी तो कोई रहेगी नहीं, रेपुटेशन नहीं रहेगी, या तुम्हारा कोई हाल हुलिया नहीं रहेगा, तुम फॉलो नहीं कर सकती, इससे बेहतर है तुम इधर ना जाओ, फन फेयर में चलते हैं, वहां पे मजे करें। अल्लाह ताला ने ऐसे ही कैरेक्टर्स बनाए हैं। तो अगर आपका अब दिल करता है ना दर्स में आने के लिए, कुरान सुनने के लिए, तो खुश हो जाए। अल्लाह ने आपको नया ईमान दिया है, हमें उसको संभाल के रखना है। तुम अर्ज करो, ए अल्लाह आसमान और जमीन के पैदा करने वाले, हर पोशीदा और जाहिर के जानने वाले, तो अपने बंदों में इस चीज का फैसला फरमाएगा जिसमें वो इख्तलाफ रखते हैं। और अगर जो कुछ जमीन में है वो सब और इसके साथ और जैसा भी जालिमों की मिल्क में होता, तो कयामत के दिन बड़े अजाब से छुटकारे के इवज वो सब का सब दे देते, और इनके लिए अल्लाह की तरफ से वो जाहिर होगा जिसका इन्होंने सोचा भी नहीं था, और इन पर इनके कमाए हुए बड़े आमाल बुरे आमाल खुल गए, और इन पर वो ही आ पड़ा जिसका वो मजाक उड़ाते थे। फिर जब आदमी को तकलीफ पहुंचती है तो हमें पुकारता है, फिर जब इसे हमें अपने पास से कोई नेमत अता फरमाए तो कहता है ये तो मुझे एक इल्म की बदौलत मिली है, बल्कि वो तो एक आजमाइश है, मगर इनमें से अक्सर लोग नहीं जानते। और ये भी हम सब के साथ एक्सपीरियंस हम कर चुके हैं, जब हमें तकलीफ पहुंचती है या हमें किसी प्यारे की कोई ऐसी बुरी खबर मिलती है जो अनएक्सपेक्टेड है, तो हम रोते हैं, धोते हैं, हम हाजत के नफल भी पढ़ेंगे, हम अस्तगफार के नफल भी पढ़ेंगे, हम हाथों में तस्बीहां भी पकड़ लेंगे, लेकिन जैसे ही सब रिलैक्स हो जाता है, तमाम घर वाले भी सेहतमंद होते हैं, रिस्क भी वसी होता है, तो हमें एंटरटेनमेंट की याद आ जाती है। वो एंटरटेनमेंट हमें उस वक्त क्यों नहीं याद आती जब कोई हम तकलीफ में होते हैं? क्योंकि हमें पता होता है हमारा कोई मददगार नहीं है सिवाय अल्लाह के, इंसान की फितरत में एम्बेडेड है। लेकिन जैसे ही इंसान को खुशहाली मिलती है इंसान उसको भूल जाता है और फिर क्या करता है कि गैर अल्लाह के सहारे तलाश करता है। मुशरिकीन की क़यामत का अंजाम बताया गया और तकलीफ़ और राहत में मुशरिकीन का हाल बताया गया, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि आज अगर हम अपने ऊपर नज़र डालें तो हमारा हाल भी उनसे कुछ अलग नहीं है। आयत नंबर 50 पे जाएंगे। इनसे पहले ने भी ऐसे ही बात कही थी तो इनकी कमाई इनके कुछ काम ना आई, तो इनके कमाए हुए अमाल की बुराइयां उन्हें पहुंची, और इन पर भी जो जालिम है अनकरीब इन पर इनके कमाए हुए अमाल की बुराइयां आ पड़ेंगी, और वो अल्लाह को बेबस नहीं कर सकते हैं। क्या इन्हें मालूम नहीं कि अल्लाह रोजी कुशादा करता है जिसके लिए चाहता है और तंग भी फरमाता है? बेशक इन पर ईमान वालों के लिए जरूर निशानियां हैं। ईमान वालों को जब ज्यादा मिलता है ना तो कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और जब नहीं मिलता फिर भी कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तुम फरमाओ ए मेरे वो बंदों जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की, अल्लाह की रहमत से मायूस ना होना, कितनी प्यारे तरीके से बुलाया है। अल्लाह ताला ने ये तो नहीं कहा कुल या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ईमान वालों को तो सिर्फ मुखातिब नहीं किया, क्योंकि अल्लाह ताला क्या सिर्फ ईमान वालों पे रहमान है? नहीं, अल्लाह ताला तमाम लोगों पर रहमान है। कितने प्यारे अंदाज में अल्लाह सुभान व तआला कहते हैं कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू, तुम फरमाओ ए मेरे बंदों वो बंदों जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की। ऐसे लगता है अल्लाह ताला मुझे कह रहा है ए मेरी बंदी तुमसे गलती हो गई, तुमने कर दी, तो अब क्या करोगी कि तुम हर वक्त उसी, अगर गलती होगी तो अब क्या करोगी कि हर वक्त उसी के रोने रोती? अल्लाह की ये आयत तमाम गुनाहगार, बहुत बड़ी उम्मीद है अल्लाह कह रहे हैं। तुम फरमाओ ए मेरे बंदो, कितना प्यारा अंदाज है अल्लाह ओन कर रहे हैं अपने बंदों को, चाहे तुम काफिर हो, चाहे तुम मुस्लिम हो, चाहे तुम किसी फिरके से बिलोंग करते हो, अल्लाह कह रहे हैं ए मेरे वो बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की, अल्लाह की रहमत से मायूस ना होना। तो क्या एक मुसलमान को जेब देता है कि वो अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाए? मायूस कौन होता है? इबलीस। वेरी गुड, क्योंकि इबलीस का मतलब क्या है? ना उम्मीद, मायूस हुआ हुआ। तो कभी भी ना उम्मीदी आए तो कहना मैं तो इबलीस नहीं हूँ, मैं क्यों मायूस हूँ अल्लाह की रहमत से? बेशक अल्लाह सब गुनाह बख्श देता है, बेशक वो ही बख्शने वाला मेहरबान है। किसी ने एक सेशन में एक उस्ताद से क्वेश्चन किया
कि मुझे, मैं अल्लाह से बहुत माफी मांगती हूँ, मेरी जिंदगी बहुत बुरी गुजरी है, लेकिन अल्लाह ने मुझे हिदायत दी। अब वो होंगी आंटी कोई 70, अराउंड 70 लग रही थी इतनी। अब मेरी जिंदगी जो है सही ट्रैक पे आई है, लेकिन अभी भी मुझसे बहुत गलतियां होती हैं। तो मेरे दिल में बहुत वहम आता है कि अल्लाह ने पता नहीं मुझे माफ किया कि नहीं किया, या पता नहीं मुझे अल्लाह माफ करेगा कि नहीं। कहते हैं ये सोच भी गलत है। अल्लाह ताला से जब आपने माफी मांगी है तो मांगी इसलिए है कि अल्लाह ने आपको माफ कर दी, क्योंकि अल्लाह ने आपको फिर तौफीक दी माफी मांगने की। उससे पहले तक आपके पास तौफीक क्यों नहीं आई? तो जब आपने अल्लाह से तौबा कर ली तो उस पर पूरा यकीन रखें कि मेरे अल्लाह ने मुझे क्या कर दिया है, माफ कर कर दिया है। और अपने रब की तरफ रुजू करो, और इस वक्त से पहले इसके हुजूर गर्दन रखो कि तुम पर अजाब आए फिर तुम्हारी मदद ना की जाएगी। और तुम्हारे रब की तरफ से जो बेहतरीन चीज तुम्हारी तरफ नाजिल की गई है, इसकी इस वक्त से पहले पैरवी इख्तियार कर लो कि तुम पर अचानक अजाब आ जाए और तुम्हें खबर भी ना हो। फिर ऐसा ना हो कि कोई जान ये कहे कि हाय अफसोस इनकी कोताहियों पर जो मैंने अल्लाह के बारे में की, और बेशक मैं मजाक उड़ाने वालों में से था, या कहे अगर अल्लाह मुझे हिदायत देता तो मैं भी परहेजगारों में से होता, या जब अजाब देखे तो कहे अगर मुझे एक मरतबा लौटना नसीब होता तो मैं नेकियां करने वालों में से हो जाता। हसरतों का कहा गया है। कुछ लोग कहेंगे काश मुझे टाइम मिल जाए मैं वापस जाऊं और अमल करूं, कुछ लोग कहेंगे काश मुझे हिदायत मिल जाए, कुछ लोग क्या कहेंगे क्या कहेंगे, लेकिन क्या उस दिन की हसरत काम आएगी? उस दिन का काश आज के करने से, आज का करना जरूरी है, उस दिन का काश हमारे कुछ काम नहीं आएगा। हाँ क्यों नहीं आया, बेशक तेरे पास मेरी आयतें आई तो तूने उन्हें झुटलाया और तकब्बुर किया और तू इनकार करने वालों में से हो गया। अल्लाह हू अकबर। हमारे लिए ये आयत ही डराने के लिए काफी है। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, बड़े प्राउडली कहते हैं वी आर बोर्न मुस्लिम्स। अल्लाह ताला कहेगा ओके यू आर बोर्न मुस्लिम्स, तुम्हारे पास मेरी आयतें आई थी, तुमने क्या किया? इसका मतलब ये नहीं कि आयतें आई और उनको पढ़ लिया, इसका मतलब ये कि आयतें आई तो क्या तुमने उनको फॉलो किया, उसकी पैरवी की? जो हलाल हराम मैंने बताया था उसको फॉलो किया? जब मैंने छुपी दोस्तियों से मना किया था तो तुमने छुपे हुए दोस्त क्यों बनाए? जब मैंने कहा था हलाल और हराम रिस्क में फर्क है तो तुमने सूदी निजाम में काम क्यों किया? तुमने अपनी ख्वाहिशें नफ्स को लिमिटाइज क्यों नहीं किया? तुमने क्यों क्रेडिट पे काम किया? तुमने क्यों ऐसे चीजें की जो मैंने मना की थी? आप सब प्रैक्टिकल लोग बैठे हुए हैं यहाँ पे, क्या अल्लाह ने हमें दो रास्ते नहीं दिखाए? अल्लाह ने आप लोगों को भी वर्किंग प्लेस जो काम कर रहे हैं दो रास्ते दिखाए हैं। एक वो जगह दिखाई है जहाँ खुला माहौल है, सब कुछ अवेलेबल है कि नहीं, और पैसे भी ज्यादा मिल रहे हैं। और एक वो जगह है जहाँ पे अल्लाह वाला माहौल है, पैसे थोड़े रिस्ट्रिक्टेड होंगे लेकिन माहौल पुरसकून है। अल्लाह हमेशा दो रास्ते दिखा देता है, चूज किसने करना होता है? इंसान ने खुद। और कयामत के दिन तुम अल्लाह पर झूठ बांधने वालों को देखोगे कि इनके मुंह काले हो, क्या मुतकबिरों का ठिकाना जहन्नुम में नहीं है? और अल्लाह परहेजगारों को इनकी निजात की जगह के जरिए बचाएगा, ना इन्हें अजाब छुएगा और ना वो गमगीन होंगे। अल्लाह हर चीज का खालिक है और वो हर चीज पर निगेबान है। आसमानों और जमीन की कुंजियां इसी की मलकियत में हैं, और जिन्होंने अल्लाह की आयतों का इनकार किया वही नुकसान उठाने वाले हैं। तुम फरमाओ ए जाहिलों, क्या तुम मुझे इस बात का हुक्म देते हो कि मैं अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत करूं? गैर अल्लाह की इबादत करने का कोई भी हुक्म आपको देता है तो बेसिकली वो जाहिल। और बेशक तुम्हारी तरफ और तुमसे अगलों की तरफ ये वही की गई है कि ए हर सुनने वाले मुखातिब, अगर तूने शिर्क किया तो जरूर तेरा हर अमल बर्बाद हो जाएगा और जरूर तू खसारा पाने वालों में से हो जाएगा, बल्कि अल्लाह ही की बंदगी कर और शुक्र गुजारों में से हो जा। और उन्होंने अल्लाह की कदर ना की जैसे इसकी कदर करने का हक था। अगर कोई इंसान जो कि अल्लाह के अकॉर्डिंगली तो कुछ भी नहीं है, कहाँ अल्लाह की जात सुप्रीम पावर, आपको कह देना कि तुमने मेरी कदर नहीं की तो कैसे एकदम से बंदा अलर्ट हो जाता है, मेरे से क्या हो गया है, मैंने क्या कर दिया है? और अगर अल्लाह सुबहान तआला किसी को कह दे कि तुमने मेरी वैसी कदर नहीं की जैसे करने का हक था, अल्लाह की कदर हम कैसे कर सकते हैं? उसके अहकामात मान के और हमेशा हर चीज में अल्लाह को याद रख के और हर चीज में किसको प्रायोरिटाइज करके, अल्लाह को प्रायोरिटाइज करके। और कयामत के दिन सारी जमीन इसके कब्जे में होगी और इसकी कुदरत से तमाम आसमान लपेटे हुए होंगे,
और वो इनके शिर्क से पाक और बुलंद है, और सूर में फूंक मारी जाएगी तो जितने आसमानों में हैं और जितने जमीन में हैं सब बेहोश हो जाएंगे, मगर जिसे अल्लाह चाहे। फिर इसमें दूसरी बार फूंक मारी जाएगी तो इसी वक्त वो देखते हुए खड़े हो जाएंगे। अल्लाह हो सकिया, इतना ही बस है मेरा और आपको। आज अगर मौत का फरिश्ता आ जाए तो मैं बच नहीं सकती, आज अगर मैं उठा ली जाऊं तो कयामत मेरी शुरू हो जाएगी, आज अगर सूर फूंक दिया जाए तो यहीं पे हम सब ढेर हो जाएंगे। और फिर कब उठाए जाएंगे? जब दूसरी दफा सूर फूका जाएगा और जमीन अपने रब के नूर से जगमगा उठेगी और किताब रखी जाएगी और अंबिया और गवाही देने वाले लाए जाएंगे और लोगों में सच्चा फैसला फरमा दिया जाएगा और इन पर जुल्म ना होगा और हर जान को इसके अमाल का भरपूर बदला दिया जाएगा और वो अल्लाह खूब जानता है जो लोग करते हैं। इतना सख्त ये दिन होगा कि अगर सिर्फ एक सेकंड के लिए मैं इमेजिन करती हूँ ना, मेरा तो दिल काम जाता है। और अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उस दिन अमाल का बदला दिया जाएगा और किसी जान पे जुल्म नहीं किया जाएगा। अगर मैं चाहती हूँ कि उस दिन मैं गमगीन ना हो, मुझ पर खौफ ना हो, जब मैं उठूँ मैं इत्मीनान की कैफियत में, तो मुझे क्या करना है? आमाल करने हैं। अल्लाह ताला हम सबको उस दिन के खौफ से और गम से बचाए, आमीन। और काफिरों को गरोह दर गरोह जहन्नुम की तरफ हांका जाएगा, डाला जाएगा भी निका, हांका जाएगा। हांकते कैसे हैं? एक छड़ी उठा के जब जानवरों को मार रहे थे ना, जोर से मूव करो, जब नहीं चल रहा तो मारते हैं, क्योंकि जाहिर सामने जहन्नुम नजर आ गई, क्या लोग मजे से चल के जाएंगे? नहीं जाएंगे, घसीट के उनको हांका जाएगा। यहाँ तक कि जब वो वहां पहुंचेंगे तो जहन्नुम के दरवाजे खोले जाएंगे और इसके दरोगा इनसे कहेंगे, क्या तुम्हारे पास तुम्ही में से वो रसूल ना आए थे जो तुम पर तुम्हारे रब की आयतें पढ़ते थे और तुम्हें तुम्हारे इस दिन की मुलाकात से डराते थे? वो कहेंगे, क्यों नहीं, मगर अजाब का कौल काफिरों पर साबित हो गया। कहा जाएगा, जहन्नुम के दरवाजे में दाखिल हो जाओ, इसमें हमेशा रहना है, तो मुतकब्बिरों का क्या ही बुरा ठिकाना है। रब से डरने वालों को गरोह दर गरोह जन्नत की तरफ चलाया जाएगा। देखिए जरा, मुजरिमों को हांका जा रहा है और जन्नतियों को चलाया जा रहा है। चलाया जाएगा यहाँ तक कि जब वो वहां पहुंचेंगे और इसके दरवाजे खुले हुए होंगे और इसके दरोगा इनसे कहेंगे, तुम पर सलाम हो। जहन्नमियों क्या कह रहा है? क्या तुम्हारे पास कोई रसूल नहीं आया था तुम्हें कुछ बताए? और जन्नतियों को क्या कह रहा है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी खूबसूरत मेहमान नवाजी होगी। तुम पाकीजा रहे, बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, तुम पाकीजा रहे तो हमेशा रहने के लिए को जन्नत में जाओ। किस चीज का रिवॉर्ड है? पाकीजगी का। तुमने परहेजगारी से जिंदगी गुजारी, तुम मुत्तकी रहे, तुमने तकवा इख्तियार किया, तुम अपने आप को बचाते रहे। तकवा ये नहीं है कि आपसे गुनाह नहीं होगा, तकवा ये है कि खारदार झाड़ियां इर्द गिर्द अपने आपको बचाते बचाते, हल्का सा अटक भी गया तो अपने आपको खींच के उसको छुड़ाते, आप जन्नत में चले जाओगे। तो क्या कह रहे हैं? तुम परहेजगार रहे तो अब जन्नत में, तुम पाकीजा रहे तो हमेशा रहने को जन्नत में जाओ। और वो कहेंगे, सब खूबियां इस अल्लाह के लिए हैं जिसने अपना वादा हमसे सच्चा किया और हमें जमीन का वारिस किया, हम जन्नत में जहां चाहें रहेंगे, तो क्या ही अच्छा अजर है अमल करने वालों का। या अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाना। या अल्लाह हम सबकी बेहतरीन बेहतरीन मेहमान नवाजी करना। या अल्लाह हम सबके अमाल को कबूल करना, कोई रियाकारी अगर इसमें है या अल्लाह हमें माफ कर देना। और तुम फरिश्तों को देखोगे कि हर तरफ से अर्श को घेरे हुए अपने रब की तारीफ के साथ इसकी पाकी बयान कर रहे हैं और लोगों में सच्चा फैसला फरमा दिया जाएगा और कहा जाएगा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है। इतना बुरा अंजाम भी हमने पढ़ लिया, इतना खुशगवार अंजाम भी हमने पढ़ लिया, और अगर हमें ईमान होगा और अमले सौले होगा तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह के करम से, उसके फजल से हमें जन्नत मिल जाएगी। आगे है सूरह मोमिन, जिसका दूसरा नाम सूरह गाफिर भी है। इसमें फरिश्तों की अहले ईमान के लिए खुशियों की दुआएं हैं, इसके मजामीन में इबरत भी है, आले फिरौन की सरकशी और उसका अंजाम भी बताया गया है, अहले जहन्नुम की फरियाद भी है, अल्लाह के एहसानात और बंदों की नाशुक्री का के बारे में भी बताया गया है। आइए सूरत का आगाज करते हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहमत वाला है। सूरत का नाम क्या है?
मोमिन, और दूसरा नाम है गाफिर, जो कहते हैं माफ करने वाला, और ये अल्लाह ताला का सिफाती नाम भी है। तो सूरह मोमिन है, तो तमाम मोमिन लोग अलर्ट हो जाएं, आपके नाम से सूरत आ गई है तो अलर्ट होके इसके तमाम अहकामात हमने सुनने हैं। एक इम्पॉर्टेंट बात, हा मीम से शुरू होने वाली 7 सूरतें हैं, इनको हवा मीम कहा जाता है। हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि हा मीम दिबाचल कुरान है, दिबाच रेशमी कपड़े को कहते हैं, मुराद इससे जीनत है। और हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया हर चीज का एक मग्ज और खुलासा होता है, और कुरान का खुलासा हवा मीन है। और इसमें कौन कौन सी सूरतें एडिड हैं, सूरह मोमिन, हामिम सजदा, सूरह शूरा, सूरह जुखरुफ, सूरह दुखान, सूरह जासिया, सूरह अहकाफ, इनको क्या कहते हैं, हवा मीन, क्योंकि ये हा मीम से स्टार्ट होती हैं। और कहते हैं एक मोमिन बंदा, एक अल्लाह पे ईमान लाने वाले बंदा, जब ये सूरतें पढ़ता है तो उसको ऐसे फील होता है जैसे वो अच्छे बागों से गुजर रहा है, यानी वो इन सूरतों को इतना इंजॉय करता है। आइए हम भी इंजॉयमेंट का सफर स्टार्ट करते हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। हामीम, किताब का नाजिल फरमाना अल्लाह की तरफ से है जो इज्जत वाला इल्म वाला है। अगली जो आयत है बहुत खूबसूरत है, गाफिर ज़म्बी वकाबिल तौबी शदीदिल इकाब, गुनाह बख्शने वाला अल्लाह कौन है, गुनाह बख्शने वाला और तौबा कबूल करने वाला और सख्त अजाब देने वाला, बड़े इनाम वाला। अल्लाह ताला ने 7-7 4 सिफात बता दी, गुनाह बख्शने वाला और तौबा कबूल करने वाला, फिर क्या कह दिया, सख्त अजाब देने वाला और बड़े इनाम वाला। और अल्लाह ने यहाँ भी प्रूफ कर दिया कि उसकी रहमत उसके गजब पे भारी है, क्योंकि 3 सिफात अल्लाह ताला ने अपनी रहमत की बताई, अपने करम की बताई कि वो गुनाह बख्शता है, तौबा कबूल करता है और बड़े इनाम देता है, और सिर्फ एक दफा इंसान को कहा कि वो सख्त आजाब भी देता है। इसके सिवा कोई माबूद नहीं, इसी की तरफ फिरना है। अल्लाह की आयतों में काफिर ही झगड़ा करते हैं, तो ए सुनने वाले, इनको शहरों में चलना फिरना तुझे धोखा ना दे। इससे पहले नूह की कौम और इसके बाद के गिरोहों ने झुटलाया, और हर उम्मत ने ये इरादा किया कि अपने रसूल को पकड़ लें और बातिल के जरिए झगड़ते रहें ताकि इनसे हक को मिटा दें, तो मैंने इन्हें पकड़ लिया तो मेरा अजाब कैसा हुआ। और यूं ही तुम्हारे रब की बात काफिरों पर साबित हो चुकी है और वो दोजखी हैं। अर्श उठाने वाले और इसके इर्द गिर्द मौजूद फरिश्ते अपने रब की तारीफ के साथ इसकी पाकी बयान करते हैं और इस पर ईमान रखते हैं और मुसलमानों की बख्शिश मांगते हैं। जब इल्म के लिए रास्ते पे तालिब इल्म निकलता है तो कहते हैं फरिश्ते भी उसके लिए दुआ करते हैं, और ये प्रूवन फैक्ट्स हैं। इसी तरह सूरह हशर की आखिरी 3 आयात जब आप सुबह पढ़ते हैं, औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम, 3 दफा पढ़ने के बाद तो कहते हैं 70,000 फरिश्ते दिन से लेकर रात तक, अगर रात को पढ़ेगा तो रात से लेकर दिन तक उसके लिए दुआएं करते हैं। यानी अगर जो अमाल, जो प्रूवन अमाल हमें बताए गए हैं, अगर हम उन्हें फॉलो करेंगे तो फरिश्ते भी आपकी बख्शिश की दुआएं करेंगे। और क्या फरिश्तों की हम काउंटिंग कर सकेंगे? नहीं। तो एक अकलमंद, एक स्मार्ट वर्कर क्या होता है, वो अमाल करता है जिससे उसको ज्यादा ज्यादा बेनिफिट हो। तो हमें सारे ऐसे अमाल करने चाहिए कि फरिश्ते भी हमारे लिए दुआ करें, ए हमारे रब तेरी रहमत और इल्म हर शय से वसी है, तू इन्हें बख्श दे जो तोबा करें और तेरे रास्ते की पैरवी करें और इन्हें अजाब दोजख के अजाब से बचा ले। फरिश्ते कितनी प्यारी हमारे लिए दुआ करें, कहते हैं ए हमारे रब तेरी रहमत और इल्म हर शय से वसी है, तू इन्हें बख्श दे जो तोबा करें। बख्शिश के लिए, बख्शिश चाहिए तो क्या करना जरूरी है, तोबा, तोबा शर्त है बख्शनवाने के लिए, और तेरे रास्ते की पैरवी करें, यानी इस किताब में जो अहकामात है उसकी पैरवी भी करें, उसके अहकामात को माने और इन्हें दोजख के अजाब से बचा ले। कितनी प्यारी दुआ करें कि इन्हें बख्श दे कि तौबा करें और इनको तौफीक दे कि तेरे रास्ते की पैरवी करें और दोजख से भी इनको बचा ले, ए हमारे रब, और इन्हें और इनके बाप दादा और इनकी बीवियों और इनकी औलाद में से जो नेक हों। सबके लिए तो दुआ नहीं हो रही, इनकी बीवियों, इनके बाप दादा, इनकी औलाद, इनके तमाम रिश्तेदारों में से जो क्या हो, नेक हों, इनको हमेशा रहने के इन बागों में दाखिल फरमा जिनका तूने इनसे वादा फरमाया है, बेशक तू ही इज्जत वाला हिकमत वाला है, और इन्हें गुनाहों की शामत से बचा ले जिससे तूने इस दिन गुनाहों की शामत से बचा लिया, तो बेशक तूने इस पर रहम फरमाया और यही बड़ी कामयाबी है।
फौजुल अजीम, बड़ी कामयाबी क्या है जिस जो उस दिन फलाह पा गया, जिस दिन उस दिन जिससे अल्लाह ताला ने कह दिया कि मेरे बंदे मैं तुझसे राजी हो गया। फौजुल अजीम दुनिया की जिंदगी की कामयाबी या पोस्ट या अच्छा घर या बहुत ही अच्छे बच्चे नहीं है, फौजुल अजीम है उस दिन की कामयाबी। बेशक काफिरों को निदा दी जाएगी कि यकीनन अल्लाह तुमसे राजी ना अल्लाह तुमसे नाराजी इससे बढ़कर है जो आज तुम अपनी जानों से है। बेशक काफिरों को निदा दी जाएगी कि यकीनन अल्लाह की नाराजगी इससे बढ़कर है जो आज तुम्हें अपनी जानों से है। यानी वो नाराज होंगे, वो दुखी होंगे कि मैंने क्यों नहीं बात मानी थी, मैंने क्यों फलानी दोस्त की बात मानी थी, मैंने क्यों किया था। और अल्लाह की नाराजगी की किससे होगी, इससे भी बढ़ के होगी, क्योंकि जब तुम्हें ईमान की तरफ बुलाया जाता था तो तुम कुफर करते थे। वो कहेंगे ए हमारे रब, तूने हमें दो मरतबा मौत दी और दो मरतबा जिंदा किया, तो अब हमने अपने गुनाहों का इकरार कर लिया, तो क्या निकलने का कोई रास्ता है? इज देयर एनी एग्जेम्पशन फॉर मी? मैं फेल हो गया, मैंने पढ़ा नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, कोई मेरे लिए रास्ता निकल सकता है? इतनी बेबसी की कैफियत होगी। ये इस वजह से है कि जब एक अल्लाह को पुकारा जाता था तो तुम कुफर करते थे, और अगर इसके साथ शिर्क किया जाता तो तुम मान लेते थे। तो हर हुक्म इस अल्लाह का है जो बुलंदी वाला बड़ाई वाला है। वो ही है जो तुम्हें अपनी निशानियां दिखाता है और तुम्हारे लिए आसमान से रोजी उतारता है, और नसीहत नहीं मानता मगर वो ही जो रुजू करे। कौन नसीहत मान लेता? जो रुजू करता है, जो झुक जाता है, जो तौबा करता है। लेकिन जो झुकता ही नहीं है, क्या वो नसीहत मानता है? नहीं, वो तो बात ही नहीं सुन लेता। तो अल्लाह की बंदगी करो खालिस इसके बंदे बनकर, अगरचे काफिरों को नापसंद हो। आप देखें इसमें लफ्ज आ रहा है फदुल्लाह मुखलिसीना। मुखलिसीन कौन से होते हैं? वो लोग जो अल्लाह की राह में चल रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी चुने नहीं गए, अभी वो लगे हुए, अभी वो तौबा करते हैं, फिर उठते हैं, फिर गुनाह हो जाता है, फिर तौबा करते हैं, फिर वो चल रहे हैं, चल रहे हैं, चल रहे हैं, चलते चलते क्या हो जाएंगे? मुखलस, चुने हुए बंदे। और फिर अल्लाह ताला उनको नवाजता है। कहने का मकसद क्या है? एक दिन में आपके अंदर पूरा दीन या पूरे आलिम फाजिल या पूरे तकवा की कैफियत नहीं आ सकती। जैसे किसी भी कोर्स को करने के लिए एक बच्चा प्ले ग्रुप में जाता है, फिर नर्सरी में जाएगा, 1 2 3 करते करते 10 फिर यूनिवर्सिटी, इसी तरह तकवा की भी राहें हैं। आप चलना शुरू करेंगे ना तो इंशाल्लाह आपको अल्लाह ताला मुखलिस से मुखलस बना देगा। अल्लाह बुलंद दर्जा देने वाला अर्श का मालिक है। वो अपने हुक्म से अपने बंदों में जिससे चाहता है ईमान की जान वही डालता है, ताकि वो मिलने के दिन से डराए, जिस दिन वो बिल्कुल जाहिर हो जाएगा। इनके हाल में से कोई चीज अल्लाह पर पोशीदा नहीं होगी। आज किसकी बादशाही है? एक अल्लाह की जो सब पर गालिब है। आज हर जान को इसके अमाल का बदला दिया जाएगा। आज किसी पे ज्याती नहीं होगी। बेशक अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है, और इन्हें करीब आने वाली और इन्हें करीब आने वाली आफत के दिन से डराओ, जब दिल गलों के पास आ जाएंगे। जब बंदा बहुत ज्यादा डर जाता है, वैसे नहीं लगता कि दिल ऊपर हलक में ही धड़क रहा है। इन्हें करीब आने वाली आफत के दिन से डराओ, जब दिल गलों के पास आ जाएंगे, इस हाल में कि गम में भरे होंगे। जालिमों को ना कोई दोस्त होगा और ना कोई सिफारिशी जिसका कहा माना जाएगा। कोई दोस्त काम नहीं आएगा, कोई सिफारिश नहीं कर सकेगा अगर हमने जुल्म किया। और जुल्म का क्या मतलब है? अगर हमने आमाल ना किए, गुनाह किए, तो हमने अपनी जानों पे जुल्म किया। अल्लाह आंखों की खयानत को जानता है, और इसे भी जो सीने छुपाते हैं। हमारी आंखें जो चुपके चुपके देख रही हैं, हमारी आंखें जो किसी की टोह में लगी हैं या किसी के घर में क्या हो रहा देख रही हैं, हमारी आंखें जो पूरा दिन रोजा रखने के बाद रात को बैठ के फिल्में देख रही हैं, हमारी आंखें जो कुछ देख रही हैं, अल्लाह ताला सब जानता है। और उससे भी खौफ देख खौफ ज़दा करने वाली बात क्या है? अल्लाह ताला तो मेरे दिल की छुपी हुई बातें भी जानता है। आंखों की खयानत, अल्लाह आंखों की खयानत को जानता है, और इसे भी जो सीने छुपाते हैं। और अल्लाह सच्चा फैसला फरमाता है, और इसके सिवा जिनको वो पूछते हैं वो किसी चीज का फैसला नहीं करते। बेशक अल्लाह ही सुनने वाला देखने वाला है। तो क्या उन्होंने जमीन में सफर ना किया तो देखते कि इनसे पहले लोगों का कैसा अंजाम हुआ? वो पहले लोग कुवत और जमीन में छोड़ी हुई निशानियों के एतबार से इनसे बढ़कर थे, तो अल्लाह ने इन्हें इनके गुनाहों के सबब पकड़ लिया, और इनके लिए अल्लाह से कोई बचने वाला ना था। ये गिरफ्त इसलिए हुई कि इनके पास इनके रसूल वाज़े निशानियां लेकर आए।
फिर भी इन्होंने कुफर किया तो अल्लाह ने इन्हें पकड़ लिया। बेशक अल्लाह कुव्वत वाला सख्त अजाब वाला है। और बेशक हमने मूसा को अपनी निशानियों और रोशन दलील के साथ भेजा फिरौन और हमान और कारून की तरफ, तो वो बोले जादूगर है, बड़ा झूठा है। फिर जब वो इसके पास हमारी तरफ से हक लाया तो उन्होंने कहा इसके साथ ईमान लाने वालों के बेटों को कत्ल कर दो और इसकी औरतों को जिंदा रखो, और काफिरों का मकरो फरेब तो गुमराही में ही है। और फिरौन ने कहा मुझे छोड़ दो ताकि मैं मूसा को कत्ल कर दूं और वो अपने रब के को बुला ले। बेशक मुझे डर है कि वो तुम्हारा दीन बदल देगा या जमीन में फसाद जाहिर करेगा। और मूसा ने कहा मैं तुम्हारे और अपने रब की पनाह लेता हूँ और हर इस मुतकब्बिर से जो हिसाब के दिन पर यकीन नहीं रखता। और फिरौन वालों में से एक मुसलमान मर्द ने कहा, सूरे मोमिन बेसिकली इसी वाकिये के ही पेश नजर इसका नाम रखा गया है। जैसे सूरह यासीन में हमने एक मर्द मोमिन का वाकया पढ़ा था, खबीब का, जो कि जिसकी कौम में 3 रसूल भेजे गए और कौम नहीं मान रही थी, तो तोड़ता हुआ पता नहीं किस किनारे से आया, कौम को बुलाने लगा, उसकी कौम ने उसे कत्ल कर दिया। फिरौन की पूरी, फिरौन जो है वो एक टाइटल है या एक बंदे का नाम? एक टाइटल है। अब हजरत मूसा जो है उनको उनके दरबार में ब्रॉट अप किया गया, तो जितने वजीर थे या जनरल्स थे उनके दिल में बहुत ज्यादा आ गया, एक ग्रज आ गया कि इसको कैसे मिल गए, ये तो बनी इसराइल से, तो गुलामों में से है, इसको क्यों इतनी चीजें मिल रही हैं। तो उन्होंने दिल में ग्रज रख के, आप मूसा अलैहि सलाम से जब कत्ल खता हो गया था तो दिल में ग्रज रख के उन्होंने क्या कहा था कि इसको हम कत्ल कर देंगे, हम फिरौन तक बात पहुंचने नहीं देंगे। तो याद है उस वक्त एक मर्द किसी ने आया था कोई बंदा, और जिसने आके फिर हजरत मूसा अलैहि सलाम को कहा था कि आप यहाँ से निकल जाए, आपको कत्ल करने की साजिश हो रही है। अब उधर उसको इधर से रिलेट करिएगा। और फिरौन वालों में से एक मुसलमान मर्द ने कहा, जो अपने ईमान को छुपाता था यानी एक्सपोज नहीं किया हुआ था लेकिन दिल से वो मुसलमान था, क्या तुम एक मर्द को इस बिना पर कत्ल करना चाह रहे हो? वो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है और बेशक वो तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से रोशन निशानियां लेकर आया है, और अगर बिलफर्ज वो गलत कहते हैं तो इनकी गलत गोई का वबाल इन्हीं पर है, और अगर वो सच्चे हैं तो जिस अजाब की वो तुम्हें वईद सुना रहे हैं इसका कुछ हिस्सा तुम्हें पहुंच जाएगा। बेशक अल्लाह इसे हिदायत नहीं देता, जो हद से बढ़ने वाला है, बढ़ने वाला बड़ा झूठा है। ए मेरी कौम, जमीन में गलबा रखते हुए आज बादशाही तुम्हारी है, तो अल्लाह के अजाब से हमें कौन बचा लेगा अगर हम पर आए? फिरौन बोला मैं तो तुम्हें वही समझता हूँ जो मैं खुद समझता हूँ, और मैं तुम्हें वही बताता हूँ जो भलाई की राह है। और वो ईमान वाला बोला ए मेरी कौम, मुझे तुम पर गुज़िश्ता ग्रोहों के दिन जैसा खौफ है, जैसा नूह की कौम और आद और समूद और इसके बाद वालों का तरीका गुजरा है, और अल्लाह बंदों पर जुल्म नहीं करता। और ए मेरी कौम, मैं तुम्हें तुम पर पुकारे जाने के दिन का खौफ करता हूँ, जिस दिन तुम पीठ देकर भागोगे। अल्लाह से तुम्हें कोई बचाने वाला नहीं है, और जिसे अल्लाह गुमराह करे इसे कोई राह दिखाने वाला नहीं है। और बेशक इससे पहले तुम्हारे पास यूसुफ रोशन निशानियां लेकर आए तो तुमने इनके लाए हुए पर शक ही में रहे तो तुम इनके लाए हुए पर शक ही में रहे यहाँ तक कि जब उन्होंने इंतकाल फरमाया तो तुमने कहा अब अल्लाह हरगिज कोई रसूल ना भेजेगा, अल्लाह यूं ही इसे गुमराह करता है जो हद से बढ़ने वाला शक करने वाला हो, और जो अल्लाह की आयतों में बगैर किसी ऐसी दलील के झगड़ा करते हैं जो इन्हें मिली हो। ये बात अल्लाह के नजदीक और ईमान लाने वालों के नजदीक किस कदर सख्त बेजारी की है। अल्लाह हर मुतकब्बिर सरकश के दिल पर इसी तरह मोहर लगाता है। और फिरौन ने कहा ए हमान, मेरे लिए ऊंचा महल बना, शायद मैं रास्तों तक पहुंच जाऊं। याद है आपको ये वाला डायलॉग, क्या कहा था, तंज किया था कि ऐसा रास्ता बनाओ, एक सीढ़ी लगा दो कि मैं चढ़ूं और देखूं मूसा का रब कहाँ है। और फिरौन ने कहा ए हमान, मेरे लिए ऊंचा महल बना, शायद मैं रास्तों तक पहुंच जाऊं, आसमान के रास्तों तक तो मूसा के खुदा को झांक कर देखूं, और बेशक मेरे गुमान में तो वो झूठा है। और यूं ही फिरौन की निगाह में इसका बुरा काम खूबसूरत बना दिया गया और वो रास्ते से रोका गया, और फिरौन का दाव हलाकत में ही था। इसको अंडरलाइन करिएगा या हाईलाइट कर लें, और यूं ही फिरौन की निगाह में इसका बुरा काम खूबसूरत बना दिया गया। आज भी जिसको फुरकान नहीं मिलता, जो हक और बातिल में फर्क नहीं कर सकता, जो कुरान से नसीहत हासिल नहीं करता, उसको गुनाह गुनाह लग ही नहीं रहा होता, उसको लगता ही नहीं मैं गुनाह कर रहा हूँ, मैं कोई गलत बात कर रहा हूँ।
जो लोग जहालियत के दौर से गुजरे हुए हैं ना, वो इस बात से बड़े क्लोजली रिलेट कर सकते हैं। इलाज वही बात है, तभी हो सकता है जब बीमारी का पता हो। जब पता ही नहीं है कि मैं बीमार हूँ तो मैं इलाज कैसे करूंगा। और ऐसे ही होता है जब हम अल्लाह की किताब से दूर होते हैं तो हमें बुरे काम बुरे नहीं लग रहे। क्यों मुझे नहीं लग रहा कि मैं बुरा काम कर रही हूँ? क्योंकि मुझे अल्लाह के अहकाम का पता ही नहीं है, मैंने इस कुरान को खोल के देखा ही नहीं है, मैंने गौर व फिक्र ही नहीं किया कि जिसने मुझे बनाया है वो मुझसे क्या डिमांड कर रहा है और मैं किसकी डिमांड पे चल रही हूँ। जब मुझे इल्म ही नहीं होगा तो क्या पता चलेगा कि बुराई क्या है और अच्छाई क्या है। सेम फिरौन को जब अल्लाह की मार्फत ही नहीं हुई तो उसकी बुराइयां कैसे नजर आने लगी, उसको खुशनुमा बना के सामने ले आया। आज हमारे सामने भी बहुत सी बुराइयां खुशनुमा बना के सामने ला दी जाती हैं। और ईमान वाले ने कहा, ए मेरी कौम मुझे मेरे पीछे चलो, मैं तुम्हें भलाई की राह बताऊं। और ए मेरी कौम, ये दुनिया की जिंदगी तो थोड़ा सा सामान ही है और बेशक आखिरत हमेशा रहने का घर है। जो बुरा काम करे तो इसे बदला ना मिलेगा, मगर इतना ही जो अच्छा काम करे, मर्द हो खा औरत और वो हो मुसलमान, तो वो जन्नत में दाखिल किए जाएंगे, वहां बेहिसाब रिस्क पाएंगे। दो पॉइंट इस आयत में बहुत जरूरी है। अल्लाह ने मर्द को हमारा कवाम बनाया और उसे दे दिया 1% ऊपर दुनिया में। क्या अमाल के अतबार से भी अल्लाह ने मर्द और औरत पे फजीलत दी? नहीं, अमाल के अतबार से दोनों इक्विलेंट हैं। लेकिन यहाँ पे जो कहा गया है, जो अच्छा काम करे, मर्द हो खा औरत और वो मुसलमान हो, यानी अच्छे काम सिर्फ करना जरूरी नहीं है, मुसलमान होना, ईमान होना, कलमा पढ़ना पहली शर्त है। अरे मेरी कौम, मुझे क्या हुआ कि मैं तुम्हें निजात की तरफ बुलाता हूँ और तुम मुझे दोजख की तरफ बुला रहे हो? तुम मुझे इसी तरफ बुलाते हो कि मैं अल्लाह का इनकार करूं और ऐसे को इसका शरीक करूं जो मेरे इल्म में नहीं, और मैं तुम्हें इज्जत वाले बहुत बख्शने वाले की तरफ बुलाता हूँ। आप ही साबित हुआ कि जिसकी तरफ तुम मुझे बुलाते हो इसका बुलाना कहीं काम का नहीं, दुनिया में ना आखरत में, और ये के हमारा फिरना अल्लाह की तरफ है और ये के हद से गुजरने वाले ही दोस्ती है। तो जल्द तुम वो याद करोगे जो मैं तुमसे कह रहा हूँ, और मैं अपने काम अल्लाह को सौंपता हूँ, बेशक अल्लाह बंदों को देखता है। अभी भी अल्लाह देख रहा है कि हम बैठे क्या कर रहे हैं। अल्लाह ताला बंदों को देखता है। और ईमान वाला और दाई दीन का काम क्या है? हिदायत पे लेकर आना नहीं, उसका काम है सिर्फ पहुंचा देना, और पहुंचा के कहना मैंने पहुंचा दिया, अब अल्लाह देख रहा है कि आप क्या चूज करते हो। तो अल्लाह ने इसे इनके मकर की बुराइयों से बचा लिया और फिरौनियों को बुरे अजाब ने आ घेरा। आग जिस पर सुबह और शाम पेश किए जाते हैं, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिन नार, और जिस दिन कयामत कायम होगी, हुक्म होगा फिरौन वालों को सख्त तर अजाब में दाखिल करो, और जब वो आग में बाहम झगड़ेंगे तो कमजोर इनसे कहेंगे, जो दुनिया में बड़े बनते थे हम तुम्हारे ताबे हैं, तो क्या तुम हमसे आग का कोई हिस्सा कम करोगे? वो बड़े बनने वाले कहेंगे, हम सब आग में हैं, बेशक अल्लाह बंदों में फैसला फरमा चुका है। और जो आग में है वो जहन्नुम के दारोगों से कहेंगे, आप अपने रब से दुआ कर दें। जरा देखिए, जरा जहन्नुम में भी पहुंच गए हैं लेकिन ये नहीं कह रहे आप हमारे रब से दुआ कर दीजिए, क्योंकि उस वक्त इंसान की फितरत नहीं बदलेगी। जो इंसान अल्लाह की मानता ही नहीं है, क्या वो मरते वक्त कलमा पढ़ सकेगा? या फिर उससे जब सवाल किया जाएगा कि तुम्हारा रब कौन है, तो वो कह सकेगा मेरा रब अल्लाह है, जब उसने अल्लाह की मानी ही नहीं है? तो यहाँ पे भी जहन्नुम में भी पहुंच गए, दरोगों से कह रहे हैं कि आप अपने रब से दुआ कर दे कि वो हम पर एक दिन कुछ अजाब या अजाब का एक दिन हल्का कर दे। दरोगा फरिश्ता कहेंगे, क्या तुम्हारे पास तुम्हारे रसूल निशानियां ना लाते थे? काफिर कहेंगे, क्यों नहीं? फरिश्ते कहेंगे, तो तुम ही दुआ करो, और काफिरों की दुआ नहीं मगर भटकते फिरने को। बेशक जरूर हम अपने रसूलों और ईमान वालों की दुनिया की जिंदगी में मदद करेंगे, और इस दिन भी जिस दिन गवाह खड़े होंगे। ईमान वाले के लिए बहुत बड़ी बिशारत दे दी गई है कि अल्लाह क्या कह रहा है कि जरूर, और ये देखिए इतना प्यारा मकाम है कि ईमान वालों को रसूलों के साथ मिला दिया गया। जरूर हम अपने रसूलों और ईमान वालों की दुनिया की जिंदगी में मदद करेंगे।
और इस दिन में भी जिस दिन गवाह ठहराए जाएंगे, जिस दिन जालिमों को इनकी माजरत कुछ फायदा ना देगी और इनके लिए लानत है बुरा घर है। और बेशक हमने मूसा को रहनुमाई अता फरमाई और बनी इसराइल को किताब का वारिस किया अकलमंदों की हिदायत और नसीहत के लिए, तो तुम सबर करो बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है और अपनों के गुनाहों पर माफी चाहो। और अपने रब की तारीफ करते हुए सुबह और शाम इसकी पाकी बोलो। यहाँ पे जो ये लिखा हुआ है कि अपनों के गुनाहों की माफी चाहो, यानी अपनों के गुनाहों पे माफी भी मांगो अल्लाह से, उनसे उनकी हिदायत की दुआ भी करते रहो और इस बात की उम्मीद रहो कि अगर अल्लाह चाहे तो उन्हें पलट देगा। हमें अपनों के लिए ढेर सारी दुआएं करनी चाहिए, बेशक वो जो अल्लाह की आयतों में किसी ऐसी दलील के बगैर झगड़ा करते हैं जो इन्हें मिली हो इनके दिलों में नहीं मगर एक बुराई की हवस जिस तक ये पहुंच नहीं पाएंगे, तो तुम अल्लाह की पनाह मांगो बेशक वही सुनता देखता है। बेशक आसमानों और जमीन की पैदाइश आदमियों की पैदाइश से बहुत बड़ी है लेकिन बहुत लोग नहीं जानते, और अंधा और देखने वाला बराबर नहीं, और ना ही जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे काम किए और बदकार बराबर हैं। तुम बहुत कम नसीहत मानते हो। बेशक कयामत जरूर आने वाली है इसमें कुछ शक नहीं लेकिन बहुत लोग ईमान नहीं लाते। और तुम्हारे रब ने फरमाया मुझसे दुआ करो, क्या फरमाया अल्लाह ताला ने, तुम्हारे रब ने फरमाया मुझसे दुआ करो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। अगर हमें इनडायरेक्ट सोर्स चाहिए थी कोई, तो अल्लाह ताला ने क्यों नहीं कुरान में कह दिया कि फलाने के पास जाके दुआ करो मैं कबूल करूंगा, या फलानी जगह पे जाके करो तो मैं कबूल करूंगा। कुछ जगहों की और कुछ लोगों की वलीउल्लाह की फजीलतें होती हैं, इसमें कोई इनकार नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें इजी वे दे दिया है कि तुम मुझसे दुआ करोगे मैं डायरेक्टली तुम्हारी दुआ सुन लूंगा। बेशक वो जो मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं अनकरीब जलील होकर जहन्नुम में जाएंगे। इबादत से तकब्बुर क्या है कि अजान की आवाज आ गई है लेकिन मैंने नहीं पढ़नी, मेरा दिल नहीं कर रहा, आज मूड नहीं है, आज उठने नहीं हो रहा, अभी तो मुझे बहुत ज्यादा सुस्ती हो रही है। अल्लाह ने तो आपको बुला लिया है, आप बात नहीं सुन रहे, आप क्या कर रहे हैं, तकब्बुर कर रहे हैं। और ये वो तकब्बुर है जो हम करते रहते हैं लेकिन हम इसको जानते ही नहीं है। अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई कि इसमें आराम पाओ और दिन बनाया आंखें खोलता। रात क्यों बनी अब बच्चे बताएंगे, और दिन क्यों बना, आंखें खोलने के लिए। बेशक अल्लाह लोगों पर फजल वाला है लेकिन बहुत आदमी शुक्र नहीं करते। वही अल्लाह है तुम्हारा रब, हर शय का खालिक, इसके सिवा कोई माबूद नहीं, तो कहाँ औंधे जाते हो। यूं ही औंधे होते हैं वो जो अल्लाह की आयतों का इनकार करते हैं। अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए जमीन को ठहरने की जगह बनाया। अल्लाह ताला ने क्यों नहीं कहा कि कयाम करने की जगह बनाया या फिर रहने की जगह बनाया, ठहरने की जगह बनाया कि हमारा यहाँ पे रुकना इतना ही है, जैसे हम किसी जगह जाकर थोड़ी देर रुक जाते हैं फॉर जस्ट फ्यू सेकंड्स। अल्लाह ने जमीन को ठहरने की जगह बनाया और आसमान को छत और तुम्हारी सूरतें बनाई, तो तुम्हारी सूरतें अच्छी बनाई और तुम्हें पाकीजा चीजें रोजी दी। ये है तुम्हारा रब, तो वो अल्लाह बड़ी इज्जत बरकत वाला जो तमाम जहानों का रब है, वो ही जिंदा है, इसके सिवा कोई माबूद नहीं, तो इसकी इबादत करो खालिस इसी के बंदे होकर। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो सारे जहानों का रब है। तुम फरमाओ मुझे मना किया गया है कि इनकी इबादत करूं जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पूछते हो, जबकि मेरे पास मेरे रब की तरफ से रोशन दलीलें आई हैं और मुझे हुक्म है कि रब्बुल आलमीन के हजूर गर्दन रखूं। ये वो जवाब है जो तमाम लोगों को दिया जा सकता है जो आपको गलत महफिलों में या गलत चीजों में आने की रिक्वेस्ट करते हैं। वो ही है जिसने तुम्हें मिट्टी से बनाया, फिर पानी की बूंद से, फिर खून की खटक से, फिर तुम्हें बच्चे की सूरत में निकालता है, फिर तुम्हें बाकी रखता है ताकि अपनी जवानी को पहुंचो, फिर इसलिए कि बूढ़े हो और तुम में कोई पहले ही उठा लिया जाता है, और इसलिए कि तुम एक मुकर्रा वादे तक पहुंचो, और इसलिए कि समझो वही है कि जिंदगी देता है और मारता है, फिर जब किसी काम का फैसला फरमाता है तो इससे यही कहता है कि हो जा जबी हो जाता है। क्या तुमने इन्हें ना देखा जो अल्लाह की आयतों में झगड़ते हैं, कहाँ वो फेरे फेरे जाते हैं, वो जिन्होंने किताब को और इससे जुटलाया
जो हमने अपने रसूलों के साथ भेजा तो वन करीब जान जाएंगे जब इनकी गर्दनों में तोक और जंजीरें होंगी, अल्लाहुम्मा ला तजलना मिन्हुम, और वो घसीटे जाएंगे खोलते पानी में, फिर आग में दहकाए जाएंगे, फिर इनसे फरमाया जाएगा कहाँ गए वो जिन्हें तुम शरीक बनाते थे, अल्लाह के मुकाबिल कहेंगे वो तो हमसे गुम गए, बल्कि हम पहले कुछ पूछते ही ना थे, अल्लाह यूं ही गुमराह करता है काफिरों को, ये इसका बदला है जो तुम जमीन में बातिल पर खुश होते थे। बदलों से बचाए और इसका बदला है जो तुम इतराते थे, जाओ जहन्नुम के दरवाजों में, इसमें हमेशा रहना है, तो मगरूरों का क्या ही बुरा ठिकाना है, तो तुम सबर करो, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, तो अगर हम तुम्हें इस अजाब का कुछ हिस्सा दिखा दें जिसकी हम इन्हें वईद सुना रहे हैं, या तुम्हें पहले ही वफात दें, बहरहाल इन्हें हमारी तरफ ही फेरना है, और बेशक हमने तुमसे पहले कितने रसूल भेजे कि जिसमें किसी का अहवाल तुमसे बयान फरमाए और किसी का अहवाल तुमसे बयान ना फरमाए। बेसिकली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है बार बार, और इतनी कौमों के किस्से क्यों बताए जा रहे हैं कि तुमसे पहले भी रसूल आए थे और इन लोगों की रविश यही थी और ये गलत काम ही करते रहते थे, तुम दिल पे बोझ ना लो, और बेशक हमने तुमसे पहले कितने रसूल भेजे कि जिनमें किसी का अहवाल तुमसे बयान फरमाए और किसी के अहवाल तुमसे ना बयान फरमाए, और किसी रसूल के लिए मुमकिन नहीं कि अल्लाह के इज़्ज़न के बगैर कोई निशानी ले आए, फिर जब अल्लाह का हुक्म आएगा तो सच्चा फैसला फरमा दिया जाएगा और बातिल वालों को वहां खसारा होगा। अल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए चौपाए बनाए कि किसी पर तुम सवारी करो और किसी का गोश्त खाओ, और तुम्हारे लिए इनमें कितने ही फायदे हैं, और इनके लिए तुम इनके पीठ पर अपने दिल की मुरादों को पहुंचो और इन पर और कश्तियों पर सवार होते हो, और वो तुम्हें अपनी निशानियां दिखाता है, तो तुम अल्लाह की कौन सी निशानी का इनकार करोगे, क्या उन्होंने जमीन में सफर ना किया तो देखते कि इनसे अगलों का कैसा अंजाम हुआ, वो इनसे तादाद में ज्यादा और कुवत और जमीन में निशानियों के एतबार से ज्यादा कवी थे, तो इनके क्या काम आया जो उन्होंने कमाया, तो जब इनके पास इनके रसूल रोशन दलीलें लाए तो इस पर खुश रहे जो इनके पास दुनिया का इल्म था और इन्हीं पर उलट पड़ा जिसकी हंसी बनाते थे, फिर जब उन्होंने हमारा अजाब देखा तो बोले हम एक अल्लाह पर ईमान लाए और जिन चीजों को हम अल्लाह के शरीक बनाते थे इनके मुनकिर हुए, तो इनका ईमान ने इन्हें काम ना दिया जब उन्होंने हमारा अजाब देख लिया, अल्लाह का दस्तूर जो अल्लाह के बंदों में गुजर चुका और वहां काफिर घाटे में रहे, यानी कि जब फरिश्ते देख लिए जाएंगे, जब मौत नजर आ जाएगी तो ईमान लाना कुछ काम नहीं देगा। आगे है सूरत सूरह हामीम सजदा, जिसका दूसरा नाम है सूरह फुसिलत। इसमें कुरान की अजमत का बयान किया गया है, आसमान और जमीन की तखलीक का बताया गया है, मुजरिमों के खिलाफ आंखों कान और खालों की गवाही कैसे दी जाएगी इसके बारे में बताया गया है, तब्दीली कुरान कैसे करनी चाहिए बताया गया है, जमीन को जिंदा किया जाएगा और हमें दोबारा जिंदा किया जाएगा और हमें जवाब देना पड़ेगा ये बताया गया है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिल जोई की गई है। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है, हामीम। ये कुरान बहुत मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाले की तरफ से नाजिल किया हुआ है। ये अरबी कुरान एक किताब है जिसकी आयतें जानने वालों के लिए तफसील से बयान की गई हैं। किसके लिए बयान की गई हैं? जो जानना चाहते हैं। और ये अरबी कुरान क्या है? एक किताब है। कहते हैं ना, जब पढ़ा नहीं तो किताब था, जब पढ़ लिया तो कुरान है, जब जान लिया, जब समझ लिया, जब खोल लिया तो कुरान है, और जब नहीं पढ़ा था, मेरे घर की शेल्फ पे पढ़ा था, तो क्या था? एक बस किताब थी। जिसकी आयतें जानने वालों के लिए तफसील से बयान की गई हैं, खुशखबरी देने वाला और डर सुनाने वाला, तो इनमें से अक्सर ने मुंह फेर लिया तो वो सुनते ही नहीं हैं, और उन्होंने कहा हमारे दिल उस बात से पर्दों में हैं जिसकी तरफ तुम हमें बुलाते हो, और हमारे कानों में बोझ है, और हमारे और तुम्हारे दरमियान एक पर्दा है, तो तुम अपने काम करो, हम अपने काम कर रहे हैं, तुम फरमाओ मैं तुम्हारे जैसा एक इंसान ही हूँ। कुफारे मक्का को जवाब दिया जा रहा है, क्या कहा जा रहा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है तुम फरमाओ मैं तुम्हारे जैसा एक इंसान ही हूँ, मेरी तरफ ये वही भेजी जाती है
कि ए लोगों, तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है, तो इसकी तरफ सीधे रहो और इससे माफी मांगो, और मुशरिकों के लिए खराबी है वो जो जकात नहीं देते और वो आखरत के मुनकिर हैं। बेशक ईमान लाने वालों और अच्छे अमाल करने वालों के लिए बे इंतहा सवाब है। तुम फरमाओ, क्या तुम इस अल्लाह के साथ कुफर करते हो जिसने 2 दिन में जमीन बनाई, और तुम इसके लिए शरीक ठहराते हो जो सारे जहानों का रब है, और इसने जमीन में इसके ऊपर से पहाड़ रख दिए और इसमें बरकत रखी और इसमें बसने वालों के लिए रोजियां मुकर्रर की। ये सब 4 दिनों में हुआ। सवाल करने वालों के लिए दुरुस्त जवाब है। फिर इसने आसमान की तरफ कसद फरमाया और आसमान धुआं था, तो अल्लाह ने इससे और जमीन से फरमाया कि दोनों खुशी या ना खुशी से आ जाओ। तो उन्होंने अर्ज किया, हम खुशी के साथ हाजिर हुए। अल्लाह ने जमीन और आसमान को बुलाया और कहा कि खुश हो या ना खुश हो तो आ जाओ मेरे पास। उन्होंने क्या कहा, हम खुशी से आ गए। और एक आज इंसान है जितना तकब्बुर में है, जो बड़ी ही नाखुशी से, बड़ी ही सुस्ती से अल्लाह की तरफ आता है। या अल्लाह हमें उन लोगों में शामिल कर दे जो खुशी खुशी तेरे कलाम की तरफ आ जाए, आमीन। तो अल्लाह ने इन्हें 2 दिन में 7 आसमान बना दिया और हर आसमान में इसके काम के अहकाम भेज दिए, और हमने सबसे नीचे वाले आसमान को चिरागों से आरास्ता किया। कौन से चिराग? सितारों, चरागों से रास्ता किया और हिफाजत के लिए। ये इसका मुकरर किया हुआ है जो गालिब इल्म वाला है। फिर अगर वो मुंह फेरे तो तुम फरमाओ कि मैं तुम्हें एक ऐसी कड़क से डराता हूँ जैसी कड़क आद और समूद पर आई थी, जब इनके आगे और इनके पीछे रसूल इनके पास आए और कहा कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। तो उन्होंने कहा, अगर हमारा रब चाहता तो फरिश्तों को उतारता, तो जिसके साथ तुम्हें भेजा गया है, हम इसका इनकार करने वाले हैं। तो वो जो आद थे, इन्होंने जमीन में नाहक तकबर किया और उन्होंने कहा, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है? और कहा, और क्या उन्होंने इस बात को ना देखा कि वो अल्लाह जिसने इन्हें पैदा किया है वो इन सब से ज्यादा कुवत वाला है, और वो हमारी आयतों का इनकार करते थे, तो हमने इन पर इनके मनहूस दिनों में से एक तेज आंधी भेजी ताकि दुनिया की जिंदगी में हम इन्हें रुसवाई का अजाब चकाएं, और बेशक आखरत का अजाब ज्यादा रुसवा कुन है और इनकी मदद ना होगी। और वो जो समूह थे तो हमने इनकी रहनुमाई की, तो उन्होंने हिदायत की बजाय अंधेपन को पसंद किया, तो इनके अमाल के सबब इन्हें जिल्लत की अजाब की कड़क ने आ लिया, और हमने इन्हें बचा लिया जो ईमान लाए और डरते थे, और जिस दिन अल्लाह के दुश्मन आग की तरफ हांके जाएंगे तो इनके पहलुओं को रोका जाएगा हत्ता के बाद वाले इनसे आ मिले। किससे छुपेंगे हम, किस दोस्त से या किस रिश्तेदार से छुपेंगे हम जिसे के सामने हम बहुत इज्जत वाले मुत्तकी बनते थे? उस दिन तमाम लोग एक दूसरे के सामने एक्सपोज कर दिए जाएंगे, यहाँ तक कि जब वो सब आके पास आ जाएंगे तो इनके कान और इनकी आंखें और इनकी खालें सब इनके खिलाफ इनके अमाल की गवाही देंगे। मेरे हाथ जो मेरे हैं, मेरी आंखें जिनको कहती हूँ मेरी आंखें, मेरे कान जिनसे मैं सुनती हूँ, ये कदम जिनसे मैं चलती हूँ, ये सब मेरे खिलाफ ही गवाही देंगे। और अगर इतनी तंबीह सुन के भी हम ना जागे कि अल्लाह वो भी जानता है जो हमारे दिलों में है, वो सब देख रहा है और हमारे नामा अमाल लिखे जा रहे हैं, और हम हमारे अपने आजा जिनकी हम इतनी केयर करते हैं, जिनका हम बड़ा ख्याल रखते हैं, वो ही हमारे खिलाफ गवाही देंगे, तो क्या हमें डरना नहीं चाहिए? गुनाह करते हुए एक दफा भी सोचना नहीं चाहिए? और इनकी खालें सब इनके खिलाफ इनके अमाल की गवाही देंगे, और वो अपनी खालों से कहेंगे, तुमने हमारे खिलाफ क्यों गवाही दी? वो कहेंगी, हमें इस अल्लाह ने बोलने की कुव्वत बख्शी, जिसने हर चीज को बोलने की ताकत दी है, और इसने तुम्हें पहली मर्तबा बनाया और इसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। देयर विल बी नो वे ऑफ एस्केप ऑन द डे ऑफ जजमेंट। जब वो दिन आ जाएगा जब हमारे अपने हाथ पाओ सब कुछ हमारे खिलाफ गवाही दे रहे हैं, तो क्या कुछ बचेगा? हम कैसे कहेंगे अल्लाह ताला हमने ये गुनाह नहीं किया, अल्लाह ताला मैंने तो मेहरम से बात नहीं की, वो मैंने तो नहीं की? ये जबान गवाही देना शुरू कर देगी कि तुमने की है। मैंने तो वो गंदी चीज नहीं देखी थी, वो जब कोई नहीं मुझे देख रहा था, आंखें कहेंगी देखी थी इसने, देखी थी इसने किया था। मैं तो कभी नहीं गई थी किसी से मिलने के लिए चुपके से, कदम कहेंगी ये तो गई थी। हम कैसे अपने आप को जस्टिफाई करेंगे उस दिन, और अपनी खालों से? और तुम इस बात से नहीं छुप सकते थे कि तुम्हारे खिलाफ तुम्हारे कान और तुम्हारी आंखें और तुम्हारी खालें गवाही दें, लेकिन तुम तो ये समझे बैठे थे कि अल्लाह तुम्हारे बहुत से काम नहीं जानता। हम नहीं समझते, हम गुनाह कर रहे होते हैं और हमें लगता है किसी ने देखा ही नहीं।
हम रात के अंधेरे में छुप के कोई कोना ढूंढ के वहां पे गुनाह का काम कर रहे होते हैं, और क्या कहते हैं, किसी को क्या पता, हम किसी के खिलाफ प्लानिंग कर रहे होते हैं, किसी के खिलाफ एक प्लान बना रहे होते हैं, हसद का, गीबत का, कि मैं ये करूंगी ये करूंगी। हम कहते हैं अभी तो किसी को पता ही नहीं, इसको क्या पता मैं क्या कर रही हूँ, लेकिन अल्लाह सब जानता है जो मैं सोच रही हूँ। तुम्हारे खिलाफ तुम्हारे कान और तुम्हारी आंखें तुम्हारी खालें गवाही देंगी, लेकिन तुम तो ये समझ बैठे थे कि अल्लाह तुम्हारे बहुत से काम नहीं जानता, और ये तुम्हारा वो गुमान था जो तुमने अपने रब पर किया, इसी गुमान ने तुम्हें हलाक कर दिया, तो अब नुकसान उठाने वालों में से हो गए। फिर अगर वो आग पर सब्र करें तो आग इनका ठिकाना है, और अगर वो अल्लाह को राजी करना चाहेंगे तो वो इनमें से नहीं होंगे जिनसे अल्लाह राजी है। यानी उस दिन जितनी मर्जी कोशिश कर लेंगे अल्लाह से, अल्लाह को राजी करने की, जितनी मर्जी सॉरी कर लेंगे, जितनी मर्जी गिर गिराएंगे, अल्लाह उनसे राजी नहीं होगा। और हमने काफिरों के लिए कुछ साथी मुकरर कर दिए, तो इन साथियों ने काफिरों की नजर में इनके अगले और इनके पिछले अमालों को खूबसूरत बना दिया, और इन पर बात साबित हो चुकी है, ये जिन्हों और इंसानों के इन गिरोहों में शामिल है जो इनसे पहले गुजरे हैं, बेशक वो नुकसान उठाने वाले थे। और काफिरों ने कहा, इस कुरान को ना सुनो और इसमें फजूल शोर और गुल मचाओ ताकि तुम गालिब आ जाओ। क्या करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तलावत कर रहे थे तो सीटियां बजाना शुरू कर देते थे, तालियां पीटना शुरू कर देते, या वैसे ही ऊंची डिस्कशन करना शुरू कर देते थे। और आज भी ऐसे ही होता है, किसी ने फितना फैलाना हो तो कुरान क्लास में आएगा, एक ऐसी फजूल बहस शुरू कर देगा कि लोगों की नजर हक से उठ के, सही बात से उठ के उसकी तरफ चली जाएगी। तो ऐसा हर दौर में होता जाएगा, लेकिन जब भी कभी ऐसा हो, हमने अपनी अटेंशन कहाँ रखनी है, कुरान की तरफ, अल्लाह के कलाम की तरफ। तो बेशक जरूर हम काफिरों को सख्त अजाब चखाएंगे, और बेशक हम इन्हें इनके बुरे अमाल का बदला देंगे। ये अल्लाह के दुश्मनों का बदला आग है, इनके लिए इसमें हमेशा रहने का घर है। ये इस बात की सजा है कि वो हमारी आयतों का इनकार करते थे। और काफिर जहन्नुम में जाकर कहेंगे, ए हमारे रब, हमें जिन्नों और इंसानों के वो दोनों गिरोह दिखा जिन्होंने हमें गुमराह किया, ताकि आज हम इन्हें अपने पाओं के नीचे रोंद डालें, ताकि वो जहन्नुम में सबसे नीचे वालों में से हो जाएं। गलत काम कर रहे हैं, लोग आपकी पैरवी कर रहे हैं, आपकी इतनी फैन फॉलोइंग है, आपके इतने मिलियन लाइक्स हैं, वो ही इतने मिलियन लाइक्स जो है ना, वो कहेंगे जरा उसको मेरे सामने तो लाओ, मैं उसको इतने जोर जोर से पाऊं मारूं कि जहन्नुम में वो धस जाए। ये इज्जत होगी उससे, जो आज हम गलत फॉलोअप्स में लगे। किसी को भी फॉलो करने से पहले ना 10 दफा सोचे कि क्या मैं चाहती हूँ कि कयामत के दिन में इसके साथ उठाई जाऊं, क्योंकि इंसान कयामत के दिन उसी के साथ उठाया जाएगा जिसको वो फॉलो करता है। आज आके जरा चेक करिएगा ना अपना इंस्टा, फेसबुक, वट एवर यू यूज सोशल मीडिया, और अपने जहनों को जरूर चेक करिएगा कि मेरा रोल मॉडल कौन है। आजकल के यंग लॉर्ड के बेचारे, इतने बेचारे बच्चे बहके हुए हैं, उनके रोल मॉडल जो है फलाना सिंगर, फलानी एक्ट्रेस, फलाना ये, फलाना वो, फलाना वो। नो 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 नो, अगर हमारे रोल मॉडल वो है तो कल कयामत के दिन हम उन्हें ढूंढ रहे होंगे कि हम उन्हें कुछ लें। और अगर हमारे रोल मॉडल होंगे उम्मातुल मोमिनीन, रसूल, पैगंबर, सहाबियात, तो हम उनके साथ उठाए जाएंगे। और काफिर जहन्नुम में जाकर कहेंगे, ए हमारे आयत नंबर है 30, बेशक जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर इस पर साबित कदम रहे। देखें जी, कह देना तो बड़ा आसान है, एक दफा आप दीन पे आ गए, लेकिन असल चीज है साबित कलमी। साबित कदमी से आप कितने डटे रहे, आपने कितनी दफा अपने नफ्स को कुचला, क्योंकि नफ्स बार बार अटैक करेगा। ये नहीं होगा कि ये रमजान गुजर जाएगा हम सब पक्के मोमिन मुसलमान बन जाएंगे, इसके बाद भी अप्स एंड डाउन आएंगे, लेकिन हमें साबित कदमी क्या चीज प्रोवाइड करती है, कुरान से जुड़े रहना। बार बार इन क्लासों से कनेक्शन क्यों होता है, ताकि जब भी कभी हमारे ऊपर शैतान का गलबा आना चाहे ना, तो हम उसको दूर कर दें। इसलिए दुआ की जाती है, या मुकल्लबिल कुलूबी थब्बित कल्बी अला दीनिक, बेशक जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर इस पर साबित कदम रहे। इन पर फरिश्ते उतरते हैं और कहते हैं कि तुम ना डरो और ना गम करो, और इस जन्नत पर खुश हो जाओ जिसका तुमसे वादा किया जाता है। हम दुनिया की जिंदगी में और आखिरत में तुम्हारे दोस्त हैं, और तुम्हारे लिए जन्नत में हर वो चीज है जो तुम्हारा जी चाहे, और तुम्हारे लिए इसमें हर वो चीज है जो तुम तलब करोगे। बख्शने वाले मेहरबान की तरफ से मेहमानी है। अल्लाह, मजा आता है सोच के कि अल्लाह ताला हमारी मेहमानी करेगा, क्या जबरदस्त किस्म की मेहमान नवाजी होगी। क्या मैं आ चाहती हूँ कि फलाना बंदा मुझे बुला ले, मेरी मेहमान नवाजी कर दे, कोई कोई किसी मुल्क का प्रिंस भी बुला लेगा, वो क्या ही कर लेगा। लेकिन जब अल्लाह की मेहमानी होगी तो वो ही सबसे जबरदस्त मेहमानी है, और इससे ज्यादा किसकी बात अच्छी हो जो अल्लाह की तरफ बुलाए
और नेकी करे और कहे कि बेशक मैं मुसलमान हूँ, बेशक मैं क्या हूँ, मुसलमान का मतलब क्या है, फरमाबरदार हूँ, और अच्छाई और बुराई बराबर नहीं हो सकती, बुराई को भलाई के साथ दूर कर दो तो तुम्हारे और जिस शख्स के दरमियान दुश्मनी होगी वो इस वक्त एक ऐसा हो जाएगा जैसे वो गहरा दोस्त है, और ये दौलत सब्र करने वालों को ही मिलती है, और ये दौलत बड़े नसीब वाले ही को मिलती है। बुराई को भलाई से टालने की अजीम दौलत है, किसको मिलेगी, सब्र करने वालों को, हक पहचानने वालों को। और अगर तुझे शैतान की तरफ से कोई वसवसा आए तो अल्लाह की पनाह मांगो, बेशक वही सुनने वाला जानने वाला है। और रात और दिन और सूरज और चांद सब इसकी निशानियों में से हैं, ना सूरज को सजदा करो ना चांद को, और इस अल्लाह को सजदा करो जिसने इन्हें पैदा किया है अगर तुम इसकी इबादत करते हो। अगर हम हॉरोस्कोप देख रहे हैं या फिर हम ये जो है सितारों का हाल देख रहे हैं, ये महीना कैसे, तो बेसिकली हम उसको सजदा ही कर रहे हैं। सजदा करना क्या होता है, सबमिट करना। हमने उस चीज को इतना दिमाग में सवार कर लिया है कि हमें ये नहीं पता कि अल्लाह ताला इंशाल्लाह सब बेहतर करेगा, अल्लाह पे मैंने छोड़ दिया है, मैंने उसको क्या किया, उसके आगे सबमिट कर दिया। तो अल्लाह ताला ने क्या कहा है, सूरज के आगे भी सबमिट नहीं करना और चांद के आगे भी नहीं करना, किसके आगे, उस अल्लाह के आगे जिसने इनको बनाया है। तो अगर ये तकब्बुर करें तो जो तुम्हारे रब के पास है वो रात और दिन की पाकी बयान करते हैं, कौन है, फरिश्ते, और वो उकताते नहीं, आयते सजदा है। आप सबसे गुजारिश है सजदा कर लीजिएगा। और इनकी निशानियों में से है कि तू जमीन को बेकदर पड़ी हुई देखता है, फिर जब हम इस पर पानी उतारते हैं तो लहलहाने लगती है और बढ़ जाती है, बेशक जिसने इसको जिंदा किया वो जरूर मुर्दों को जिंदा करने वाला है, बेशक वो हर शय पर कुदरत रखता है। बेशक जो लोग हमारी आयतों में सीधी राह से हटते हैं वो हम पर पोशीदा नहीं है, तो क्या जिसे आग में डाला जाएगा वो बेहतर है या जो कयामत में ईमान से आएगा। तुम जो चाहो करते रहो, बेशक अल्लाह तुम्हारे काम देख रहा है। बेशक जिन्होंने जिक्र का इनकार किया जब वो इनके पास आया, इनके लिए खराबी है, और बेशक वो इज्जत वाली किताब है। बातिल इसके सामने और इसके पीछे किसी तरफ से भी इसके पास नहीं आ सकता। वो कुरान इसकी तरफ से नाजिल किया हुआ है जो हिकमत वाला तारीफ वाला है। क्या कुरान में तब्दीली की जा सकती है, नहीं, क्योंकि इसकी हिफाजत का जिम्मा किसने लिया है, अल्लाह सुभान व तआला ने। ए हबीब, आपको वही बात कही जाती है जो तुमसे पहले रसूलों से कही गई है, बेशक तुम्हारा रब बख्शिश वाला और दर्दनाक अजाब वाला है। और अगर हम इसे अरबी के अलावा किसी और जुबान का कुरान कर देते तो कुफार जरूर कहते इसकी आयतें क्यों ना वाज़े की गई। ये कुरान पाक किस जगह नाजिल किया गया था, मक्का में, मक्का वालों की जुबान क्या थी, अरबी, इसीलिए ये अरबी में नाजिल किया गया है। अगर ये किसी और जुबान में नाजिल होता तो उन्हें एक और हुज्जत मिल जाती, क्या कहते, ये तो किसी और जुबान में, हमें तो समझ ही नहीं आ रही, बेशक तुम्हारा रब बख्शिश वाला और दर्दनाक है। और अगर हमने इस अरबी के अलावा किसी और जुबान का कुरान कर देते तो कुफार जरूर कहते इसकी आयतें क्यों नवाजी की गई, ये किताब अजमी है और नबी अरबी है, तुम फरमाओ वो ईमान वालों के लिए हिदायत और शिफा है। किसके लिए हिदायत और शिफा है, ईमान वालों के लिए, और वो जो ईमान नहीं लाते इनके कानों में बोझ है और वो इस पर अंधापन है, गोया इन्हें दूर की जगह से पुकारा जा रहा है। और बेशक हमने मूसा को किताब अता फरमाई तो इसमें इख्तलाफ किया गया, और अगर तुम्हारे रब की तरफ से बात पहले ना गुजर चुकी होती तो इनके दरमियान फैसला कर दिया जाता, और बेशक वो जरूर कुरान की तरफ से एक धोखा डालने वाले शक में है। जो नेकी करता है तो वो अपनी जात के लिए ही करता है, कोई नेक काम कर रहा है वो किसी पे एहसान नहीं कर रहा। अगर नमाज पढ़े, नफल पढ़े, सदका करें तो क्या सदका देने वाले पे एहसान करें, नहीं, जो नेकी करता है वो अपनी जात के लिए ही करता है, और जो बुराई करता है तो अपने खिलाफ ही करता है। और तुम्हारा रब बंदों पर जुल्म नहीं करता। अगला पाला देखें, इलैही युरद्दू, जिसका मतलब है उसी की तरफ लौटना है। बार बार अल्लाह ताला हमें रिमाइंड करा रहा है, पिछले पाले का नाम था फमन अज़लमु, कौन बड़ा जालिम है, और अब अल्लाह कह रहा है उसी की तरफ लौटना है, तो क्या करो, नेकियां करो। क़यामत के इल्म का हवाला अल्लाह ही की तरफ लौटाया जाता है, और कोई फल अपने गिलाफ से नहीं निकलता, और ना कोई मादा हामला होती है, और ना वो बच्चा जनती है मगर इसके इल्म से। और जिस दिन वो इन्हें निदा फरमाएगा, मेरे शरीक कहाँ हैं,
तो कहेंगे हम तुझसे कह रहे हैं कि हम में से कोई गवाह नहीं, और जिनको वो पहले पूछते थे वो इनसे गायब हो गए और वो समझ गए कि इनके लिए कहीं भागने की जगह नहीं। आदमी भलाई मांगने से नहीं उकताता और अगर इसे कोई बुराई पहुंचे तो बहुत नाउम्मीद बड़ा मायूस हो जाता है। अल्लाह हम कहते हैं हमें अच्छाई मिलती जाए, हमें सेहत मिलती जाए, हमें पैसे मिलते जाए, हमारे बच्चे भी सही चलते जाए, और हम जरा सी कोई आती है चीज तो हम फौरन से क्या हो जाते हैं, मायूस, और उन चीजों को भुला बैठते हैं जो कलम अल्लाह ने किया है। और अगर हमने इस तकलीफ के बाद जो इसे पहुंची थी अपनी रहमत का मजा चखाए तो जरूर कहेगा ये तो मेरा हक है, मैं तो डिजर्व करती थी, मैंने पूरी जिंदगी इतने गम देखे, अब तो मैं सुकून लेना डिजर्व करती थी। ये तो मैंने बहुत आंटियों के मुंह से सुना है, पूरी जिंदगी इतनी मेहनत किया, मेरा बेटा कमाने लगा, अब तो मैं आराम करूंगी, अब तो मैं डिजर्व करती थी। और अगर हम इनसे इस तकलीफ के बाद जो इसे पहुंची है अपनी रहमत का मजा चखाएं तो जरूर कहेगा ये तो मेरा हक है और मेरे गुमान में कयामत कायम ना होगी, और अगर मैं अपने रब की तरफ लौटाया भी गया तो जरूर मेरे लिए इसके पास भी भलाई ही है, तो जरूर हम काफिरों को इनके अमाल की खबर देंगे, और जरूर जरूर एम्फसाइज किया गया है और जरूर जरूर इन्हें सख्त अजाब चकाएंगे। और जब हम आदमी पर एहसान करते हैं तो मुंह फेर लेता है और अपनी तरफ दूर हट जाता है, और जब इसे तकलीफ पहुंचती है तो लंबी चौड़ी दुआ मांगने वाला बन जाता है। तुम फरमाओ भला देखो कि अगर ये कुरान अल्लाह के पास से हो फिर तुम इसके मुनकिर बनो, तो इससे बढ़कर गुमराह कौन जो दूर की जिद और मुखालिफत में रहे। अभी हम इन्हें आसमान और जमीन की वसतों में और खुद इनकी जातों में अपनी निशानियां दिखाएंगे, यहां तक कि इनके लिए बिल्कुल वाजे हो जाएगा बेशक वो ही हक है, और क्या तुम्हारे रब का हर चीज पर गवाह होना काफी नहीं। सुन लो बेशक ये काफिर अपने रब से मिलने के मुतल्लिक शक में है, खबरदार वो हर चीज को घेरे हुए है। आगे है सूरह शूरा। शूरा कहते हैं मशवरा करने को। इसमें इज्तिमाई तौहीद की दावत दी गई है, अजमत इलाही का बयान किया गया है, बहुत सी नेमतें जो अल्लाह ताला ने हमें दी हैं वो बताया गया है। कलबाए दीन के लिए हमें जिद्दोजहद करनी पड़ेगी, ये इसके मजामीन में से है। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। हामीम ऐन सीन कौफ। अजमत और हिकमत वाला अल्लाह तुम्हारी तरफ और तुमसे पहले की तरफ यूं ही वही फरमाता है, इसी का है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है, और वो ही बुलंदी वाला अजमत वाला है। करीब है कि आसमान अपने ऊपर से फट जाएं और फरिश्ते अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह करते हैं और जमीन वालों के लिए माफी मांगते हैं। कितने रहमान है अल्लाह कि उसने खुद तो हमें माफ कर दिया, लेकिन जब हम उसके कामों पे चलते हैं उसके दीन में कोशिश करते हैं फरिश्ते हमारे लिए माफी मांगते हैं। अल्लाह अकबर। सुन लो बेशक अल्लाह ही बख्शने वाला मेहरबान है, और जिन्होंने अल्लाह के सिवा बुतों को मददगार बना रखा है अल्लाह इन पर निगरान है और तुम इनके कामों पर जिम्मेदार नहीं। और यूं ही हमने तुम्हारी तरफ अरबी कुरान की वही भेजी ताकि तुम मरकजी शहर कौन सा था, मक्का, मरकजी शहर और इसके इर्द गिर्द रहने वालों को डर सुनाओ और तुम जमा होने के दिन से डराओ, इसमें कुछ शक नहीं एक गिरोह जन्नत में है और एक गिरोह दोजख में, और अगर अल्लाह चाहता तो इन सबको एक उम्मत बना देता, लेकिन अल्लाह अपनी रहमत में दाखिल फरमाता है जिसे चाहता है, और जालिमों के लिए ना कोई दोस्त है और ना ही कोई मददगार। क्या काफिरों ने अल्लाह के सिवा मददगार ठहरा लिए हैं, तो अल्लाह ही मददगार है और वो मुर्दों को जिंदा करेगा और वो हर शय पर कादिर है। और ए लोगों तुम जिस बात में इख्तलाफ करो तो इसका फैसला अल्लाह के सुपुर्द है, ये अल्लाह मेरा रब है, मैंने इसी पर भरोसा किया और इसी की तरफ रुजू करता हूँ, वो आसमानों और जमीन का बनाने वाला है, इसने तुम्हारे लिए तुम में से जोड़े बनाए और चौपायों से जोड़े बनाए और इस जोड़ों से तुम्हारी नस्ल फैलाता है, इस जैसा कोई नहीं, वही सुनने वाला देखने वाला है। आसमान और जमीन की कुंजियां इसी की मिल्क हैं, वो जिसके लिए चाहता है रोजी वसी करता है और तंग फरमाता है, बेशक वो सब कुछ खूब जानने वाला है। इसने तुम्हारे लिए दीन का वही रास्ता मुकर्रर फरमाया है जिसकी इसने नूह को ताकीद फरमाई और जिसकी हमने तुम्हारी तरफ वही भेजी और जिसकी हमने इब्राहिम और मूसा और ईसा की ताकीद फरमाई कि दीन को कायम रखो और इसमें फूट ना डालो। तमाम अंबिया का दीन एक था या डिफरेंट था? एक था।
एक ही था, उनकी दावत एक थी या फर्क थी? और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत भी वही है, और आज भी एक दाई इल्लल्लाह की दीन वही है कि एक अल्लाह पे ईमान ले आओ, उस कुरान को खोलो, उसको पकड़ो, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो, और इसका अजर मुझे तुमसे नहीं चाहिए। मुश्रिकों पर ये दीन बहुत भारी है जिसकी तरफ तुम इन्हें बुलाते हो, और अल्लाह अपनी तरफ चुन लेता है जिसे चाहता है, और जो रुजू करता है इसे अपनी तरफ हिदायत देता है। मुश्रिकों पर ये दीन बहुत भारी है जिसकी तरफ तुम इन्हें बुलाते हो, अल्लाह अपनी तरफ चुन लेता है जिसे चाहता है। अल्लाह ताला खुद चुनता है जिसे चाहता है। अल्लाह ताला क्या देखता है? अल्लाह ताला कहते हैं, मैं तुम्हारे माल और तुम्हारी शक्लें नहीं देखता, मैं तुम्हारे दिल और तुम्हारे अमाल देखता हूँ। ना उसे हमारे माल चाहिए, ना हमारी शक्ल सूरत, ना हसब नसब, बल्कि क्या देखता है? हमारे दिल देखता है कि नीयत क्या है, और हमारे अमाल देखता है। अल्लाह अपनी तरफ चुन लेता है जिसे चाहता है, और जो रुजू करता है इसे अपनी तरफ हिदायत देता है। या अल्लाह हम सब आपकी तरफ रुजू करते हैं, या अल्लाह आप हम सबको चुन लें, हम सबको हिदायत दे दें, या अल्लाह हम सबको ईमान दे दें, आमीन या रब्बुल आलमीन। और उन्होंने फूट ना डाली मगर अपने पास इल्म आ जाने के बाद अपने बाहमी हसद की वजह से। ये बेसिकली आलिमों से खिताब किया गया, और उन्होंने फूट ना डाली मगर अपने पास इल्म आ जाने के बाद अपने बाहमी हसद की वजह से। और अगर तुम्हारे रब की तरफ से एक मुकर्रा मुद्दत तक की बात ना गुजर चुकी होती तो इनके दरमियान फैसला हो चुका होता, और बेशक वो लोग जो इनके बाद किताब के वारिस बनाए गए वो इस कुरान के मुतल्लिक एक धोखा डालने वाले शक में हैं। तो इसीलिए बुलाओ और साबित कदम रहो जैसा तुम्हें हुक्म दिया गया है, और इनकी ख्वाहिशों के पीछे ना चलो, और कहो कि मैं इस किताब पर ईमान लाया जो अल्लाह ने उतारी है, और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं तुम्हारे दरमियान इंसाफ करूं। अल्लाह हमारा और तुम्हारा सबका रब है, हमारे लिए हमारा अमल और तुम्हारे लिए तुम्हारा अमल है, हमारे और तुम्हारे दरमियान कोई झगड़ा नहीं, अल्लाह हम सबको जमा करेगा और इसी की तरफ फिरना है। सही रास्ता कौन सा है ये किसको बताए? अल्लाह ताला। हम बार बार 17 दफा जब दिन में पढ़ते हैं इहदिन सिरात अल-मुस्तकीम, या अल्लाह मुझे सीधा रास्ता बता, लेकिन सीधे रास्ते को तलाश करते करते हम फिरकों में बढ़ गए, और फिरकों में बढ़ते बढ़ते हमने एक दूसरे को काटते गए। हमने क्या ऐसा करना है? जो हकीकी दाई दीन है वो किसी को बुरा नहीं कहेगा, वो क्या कहेगा? अल्लाह की तरफ आ जाओ, चाहे जिस मर्जी के पास चले जाओ। और वो लोग जो अल्लाह के दीन के बारे में झगड़ते हैं, इनके बाद के इन दीन को इसके बाद के इस दीन को कबूल किया जा चुका है, इन झगड़ने वालों की दलील इनके रब के नजदीक बेबुनियाद है, और इन पर गजब है, और इनके लिए सख्त आजाब है। दीन इलाही में झगड़ा करने वालों के लिए सख्त वईद है कि आप ये नहीं कर सकते। अल्लाह वही है जिसने हक के साथ किताब को उतारा है, अल्लाह वही है जिसने हक के साथ किताब को उतारा और मीजान को, और तुम क्या जानो शायद कयामत करीब ही हो। कयामत की जल्दी मचा रहे हैं वो जो इस पर ईमान नहीं रखते, और वो जो ईमान वाले हैं वो इससे डर रहे हैं और जानते हैं कि बेशक वो हक है। सुन लो, बेशक कयामत के बारे में शक करने वाले जरूर दूर की गुमराही में है। सुन लो, बेशक कयामत के बारे में शक करने वाले जरूर दूर की गुमराही में है। अल्लाह अपने बंदों पे लुत्फ फरमाने वाला है, जिसे चाहता है रोजी देता है, और वो ही कुवत वाला इज्जत वाला है। सारी की सारी इज्जत किसकी है? अल्लाह की। अल्लाह अपने बंदों पर लुत्फ फरमाने वाला है, जिसे चाहता है रोजी देता है, और वही कुवत वाला इज्जत वाला है। जो आखरत की खेती चाहता है तो हम इसके लिए इसकी खेती में इजाफा कर देते हैं, और दुनिया की खेती चाहता है तो हम इसे इसमें कुछ देते हैं, और आखरत में इसका कुछ हिस्सा नहीं। यहाँ पे कितनी जबरदस्त एग्जाम्पल दी है खेती की। खेती लगाने के लिए क्या करना पड़ता है? मेहनत। पहले जमीन को नरम करेंगे, फिर उसमें बोझ डालेंगे, फिर टाइम से उसमें खाद डालेंगे, उसे पानी देंगे, फिर वो आहिस्ता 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 ग्रो करेगी और आपको एक रिजल्ट मिलेगा। एक मोमिन के ईमान की मिसाल भी ऐसी होती है। ईमान को आपको खिलाना पड़ता है, पिलाना पड़ता है, बुराइयों से दूर करना पड़ता है, तब वो एक खेती की सूरत में आएगा। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? आपको वही मिलेगा जो आप बोएंगे, बल्कि काफिरों के कुछ साथी हैं जिन्होंने इनके लिए दीन का वो रास्ता मुकर्रर कर दिया जिसकी अल्लाह ने इजाजत नहीं दी। आज हम मुसलमान होते हुए हमने अपने लिए वो रास्ते निकाल लिए जिसकी अल्लाह ने हमें इजाजत नहीं दी। क्या ब्राइडल शावर्स की इजाजत है? क्या बेबी शावर्स की इजाजत है? क्या कवाली नाइट्स की इजाजत है? क्या ढोलकियों की इजाजत है?
मुझे बड़ा अफसोस होता है जब मैं प्यारी प्यारी बच्चियों को डांस करते हुए देखती हूँ और उनकी वीडियोस वायरल हो रही होती है। पहले तो अकेले डांस की वीडियोस वायरल हो रही थी, फिर अब तो ये हो गया कि बाप बेटी के साथ डांस कर रहे। पता नहीं जी क्या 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 कह रहे हैं। हमने अपने ऊपर खूब ऐसे अजाब डाल लिए हैं जिनका हम उस दिन कोई जवाब नहीं दे सकेंगे, बल्कि काफिरों के साथ ही हैं जिन्होंने इनके लिए दीन का वो रास्ता मुकर्रर कर दिया है जिसकी अल्लाह ने इजाजत नहीं दी। आप यंग बच्चियां बहुत बैठी हुई आज माशाल्लाह, आप सबसे रिक्वेस्ट है जब आप लोगों की शादियां होंगी ना तो शैतान के बहकावों में ना आना। दिल आप लोगों का करेगा अगर ईमान आप लोगों का इतना मजबूत ना हुआ, या फिर भी होता है कि लोगों के प्रेशर में आके हम बहुत ऐसे काम करते हैं जो कि हम करना भी नहीं चाहते। याद रखिएगा कि मैंने नहीं करना, जिन्होंने किया है अल्लाह ताला उन सबको माफ करे, लेकिन जो कर रहे हैं ना उनको देख के, आपकी शादी को देख के, अगर किसी और के दिल में ये ख्वाहिश है कि मेरी शादी में भी ये काम हो तो सबका बवाल किसको जाएगा? आप। तो हमने वो चीजें दिन में नहीं करनी जिसकी अल्लाह ने इजाजत नहीं दी, और अगर फैसला करने की बात तय ना होती तो यही इनमें फैसला कर दिया जाता। और बेशक जालिमों के लिए दर्दनाक अजाब है, तुम जालिमों को देखोगे कि अपने कमाए हुए अमाल से डर रहे होंगे और इनकी कमाइयां इन पर पड़ कर रहेंगी, और ईमान लाने वाले और अच्छे अमाल करने वाले जन्नतों के फूलों से भरे हुए बागात में होंगे। इनके लिए इनके रब के पास वो तमाम चीजें होंगी जो वो चाहेंगे। यही बड़ा फजल है, यही है वो जिसकी अल्लाह अपने ईमान वाले और अच्छे अमाल करने वाले बंदों को खुशखबरी देता है। इतना कुरान पढ़ लिया, ये देखे इतना, और कोई चीज आपको इसके अलावा मिली कि ईमान और अमले सोहले ही हमें जन्नत में लेके जा सकता है? नहीं। तो हमने क्या करनी है, बहुत बहुत ज्यादा कंटिन्यूस कोशिश करनी है। तुम फरमाओ मैं इसमें तुमसे कोई मुआवजा तलब नहीं करता मगर कराबत की मोहब्बत, और जो नेक काम करे हम इसके लिए इसमें से और खूब बढ़ा देंगे, बेशक अल्लाह बख्शने वाला कदर फरमाने वाला है। बल्कि ये काफिर कहते हैं इसने अल्लाह पर झूठ कर लिया है, और अगर अल्लाह चाहे तो तुम्हारे दिल पर सब्र की मोहर लगा दे, और अल्लाह बातें को मिटाता है और अपनी बातों के जरिए हक को साबित फरमाता है, बेशक वो दिलों की बातें जानता है, और वही है जो अपने बंदों से तोबा कबूल फरमाता है और गुनाहों को दरगुजर फरमाता है और जानता है जो कुछ तुम करते हो। या अल्लाह हम सबको माफ कर दीजिएगा, हम सबकी तौबा कबूल फरमा ले, आमीन। और ईमान वालों और अच्छे अमाल करने वालों की दुआ कबूल फरमाता है और इन्हें अपने फजल से ज्यादा अता फरमाता है, और काफिलों के लिए सख्त अजाब है। और अगर अल्लाह अपने बंदों के लिए रिस्क वसी कर देता तो जरूर वो जमीन में फसाद फैलाते, लेकिन अल्लाह अंदाजे से जितना चाहता है उतारता है, बेशक वो अपने बंदों से खबरदार है, इन्हें देख रहा है। बार बार हमारे शोर में बताई जा रही है एक बात कि अल्लाह हमें देख रहा है, और वही है जो लोगों के ना उम्मीद होने के बाद बारिश उतारता है और अपनी रहमत फैलाता है, और वही काम बनाने वाला तारीफ के लायक है। और आसमानों और जमीन की पैदाइश और इनमें जो जानदार इसने फैलाए हैं सब इसी की निशानियों में से हैं, और वो इन सबको इकट्ठा करने पर जब चाहे कादिर है। और तुम्हें जो मुसीबत पहुंची वो तुम्हारे हाथों की कमाए हुए अमाल की वजह से है। हमें जो मुसीबत पहुंचती है किसकी वजह से है? हमारे अमाल की वजह से है। कभी भी किसी मुसीबत में गिरफ्तार हो ना तो सोचा करें कि मेरे से कौन सी ऐसी गलती हो गई है जिसकी वजह से ये मुसीबत मेरे पे आई है, और उस चीज को रेक्टिफाई करने की पूरी कोशिश किया करें। और बहुत तुम्हें जो मुसीबत पहुंची वो तुम्हारे हाथों के कमाए हुए अमाल की वजह से है, और बहुत कुछ तो वो माफ फरमा देता है, बहुत कुछ तो अल्लाह वैसे ही दरगुजर कर देता है। और तुम जमीन में अल्लाह को बेबस नहीं कर सकते, और ना अल्लाह के मुकाबले में तुम्हारा कोई दोस्त है और ना मददगार। और समंदर में चलने वाली पहाड़ों जैसी कश्तियां इसकी निशानियों में से हैं, अगर वो चाहे तो हवा को रोक दे तो कश्तियां समंदर की पुश्त पर ठहरी रह जाएं, बेशक इसमें जरूर हर सब्र करने वाले शुक्र करने वाले के लिए निशानियां हैं। या अगर अल्लाह चाहे तो इन कश्तियों को लोगों के गुनाहों के सबब तबाह कर दे और बहुत से गुनाहों से दरगुजर फरमा दे, और हमारी आयतों में झगड़ा झगड़ने वाले जान जाएंगे कि इनके लिए भागने की कोई जगह नहीं। कश्तियों की बात हो रही है, टाइटैनिक एक इबरत की चीज हमने देखी, और उसके बाद एक और इबरत की चीज क्या देखी, जो टाइटैनिक को ढूंढने के लिए उसको वॉच करने के लिए समंदर में गए।
अल्लाह ताला इतने पैसे लगाए, दे वर सो रिच, इतनी टेक्नोलॉजी लगा दी, सब कुछ कर दिया, लेकिन अल्लाह ने बता दिया कि हुकूमत मेरी है, मैं जिसे चाहता हूँ छोड़ देता हूँ, जिसे चाहता हूँ रख लेता हूँ। तो ए लोगों, तुम्हें जो कुछ दिया गया है वो दुनियावी जिंदगी का साजो सामान है, और जो अल्लाह के पास है वो ईमान वालों और अपने रब पर भरोसा करने वालों और के लिए बेहतर और ज्यादा बाकी रहने वाला है। और इनके लिए जो बड़े बड़े गुनाहों और बेहयाई के कामों से इज्तनाब करते हैं, क्या करते हैं, बड़े गुनाहों से, जितने बड़े कबायर गुनाह हैं उनसे रुक जाते हैं और बेहयाई के कामों से इज्तनाब करते हैं, और जब इन्हें गुस्सा आए तो माफ कर देते हैं, और इनके लिए जिन्होंने अपने रब का हुक्म माना और नमाज कायम रखी, और इनका काम इनके बाहमी मशवरे से होता है, और हमारे दिए हुए रिस्क में से कुछ खर्च करते हैं, और इनके लिए जिन्हें जब कोई ज्यादती पहुंचे तो वो इंसाफ के साथ बदला देते हैं। तमाम क्वालिटीज बताई गई हैं कुरान के मतलूब इंसान की, कि वो हर काम अल्लाह के लिए करता है, वो बचता है, बड़े कबायर गुनाहों से बचता है, बेहयाई के कामों से बचता है, नमाज कायम करता है, जकात देता है, लोगों की मदद करता है, गुस्से को पी जाता है, और बुराई का बदला इसकी बुराई बराबर और बुराई का बदला इसके बराबर बुराई है, और जिसने माफ किया तो काम सवारा तो इसका अजर अल्लाह पर है, बेशक वो जालिमों को पसंद नहीं करता। अगर किसी ने जुल्म किया है, आपके साथ बुरा किया है, तो आप उसका बदला ले सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें वार्न भी कर दिया है कि सिर्फ उतना जितना उसने तुम्हारे साथ बुरा किया है। क्या हम बदला लेते हुए ये इत्तेदाल कायम रख सकते हैं? हमें कैसे पता चले कि हमारी एक बात उसकी बात से हद तजावज कर जाए और उल्टा वो मजलूम बन जाए और हम सामने? तो क्या करना चाहिए? पहले कोशिश करें, बदला चाहे तो ले सकते हैं लेकिन इत्तेदाल के साथ, अगर कायम कर सके। लेकिन सबसे बेहतरीन चीज क्या है कि माफ कर दिया जाए, और उसका अजर कौन देगा? अल्लाह सुभान व तआला। और बेशक जिसने अपने ऊपर होने वाले जुल्म का बदला लिया, इसकी पकड़ की कोई राह नहीं। गिरफ्त सिर्फ इन लोगों पर है जो लोगों पर जुल्म करते हैं और जमीन में नाहक सरकशी फैलाते हैं, इनके लिए दर्दनाक अजाब है। और बेशक जिसने सबर किया और माफ कर दिया, तो ये जरूर हिम्मत वाले कामों में से है। सबर करना कोई आसान काम नहीं है, इट्स नॉट ईजी, बहुत मुश्किल है। सबर का घूंट पीना सबसे मुश्किल तरीन काम है, और अल्लाह ने एक्सेप्ट किया है। ये काम कौन कर सकते हैं? जो हिम्मत वाले हैं। तो आज के बाद जब भी सबर करें ना, तो ऊपर देखे क्या करें, अल्लाह ताला मैं हिम्मत वाली हूँ, आपने मुझे हिम्मत दी है, मैं सबर कर रही हूँ। और जिसे अल्लाह गुमराह करे तो इसके बाद इसके लिए कोई मददगार नहीं, और तुम जालिमों को देखोगे कि जब वो अजाब देखेंगे तो कहेंगे क्या वापस जाने का कोई रास्ता है, और तुम इन्हें देखोगे कि इन्हें इस हाल में आग पर पेश किया जाएगा कि जिल्लत के मारे झुके हुए होंगे, छुपी निगाहों से देख रहे होंगे, और ईमान वाले कहेंगे बेशक नुकसान वाले वही हैं जिन्होंने अपनी जानों और अपने घरों वालों को कयामत के दिन नुकसान में डाला। अल्लाह अकबर। नुकसान वाले कौन है? जिन्होंने अपनी जानों को और अपने घर वालों को कयामत के दिन नुकसान में डाला। खबरदार, बेशक जालिम हमेशा के अजाब में है। बोलेंगे तो एक बंदा तमाम घर वालों को लेके जा रहा है दोजख में, और अगर सही पे तो वो दीनदार भी बना सकता है। और इनके लिए दोस्त ना होंगे जो अल्लाह के मुकाबले में उनकी मदद करें, और जिसे अल्लाह गुमराह करे इसके लिए कोई रास्ता नहीं। इस दिन के आने से पहले अपने रब का हुक्म मान लो जो अल्लाह की तरफ से टलने वाला नहीं। इस दिन तुम्हारे लिए कोई पनाह ना होगी और ना तुम्हारे लिए इनकार करना मुमकिन होगा। तो अगर वो मुंह फेरे तो हमने तुम्हें इन पर निगरबान बनाकर नहीं भेजा, तुम पर सिर्फ तबलीग की जिम्मेदारी है। और जब हम आदमी को अपनी तरफ से किसी रहमत का मजा देते हैं तो वो इस पर खुश हो जाता है। और अगर इन्हें इनके हाथों के आगे भेजे हुए अमाल की वजह से कोई बुराई पहुंची तो इंसान बड़ा नाशुकरा है। आसमानों और जमीन की सल्तनत अल्लाह ही के लिए है, वो जो चाहे पैदा करे, जिसे चाहे बेटियां अता फरमाए और जिसे चाहे बेटे दे। मुझे तो समझ नहीं आती कुछ औरतों की जो सासें बन जाती हैं और बहुओं को टॉर्चर करती हैं कि हमें तो वारिस चाहिए, हमें तो बेटा चाहिए। खुदा की बंदी, तुम खुद भी इस चीज से गुजर के आई हो, तुम कैसे किसी की बेटी को टॉर्चर कर सकती हो कि बेटा पैदा करके दो? क्या तुम्हारे में ये कुदरत थी कि तुम ये कर सकती? औरत औरत की बहुत बड़ी दुश्मन बन जाती है। याद रखें, बेटे हो या बेटियां हो, किसके इख्तियार में है? अल्लाह के इख्तियार में है। कोई किसी को नहीं कह सकता कि ये करो। अल्लाह जिसे चाहता है
बेटियां अता फरमाए और जिसे चाहे बेटे दे, या इन्हें बेटे और बेटियां दोनों में ला दे और जिसे चाहे बांझ कर दे, बेशक वो इल्म वाला कुदरत वाला है। और किसी आदमी के लिए मुमकिन नहीं कि अल्लाह इससे कलाम फरमाए मगर वही के तौर पर, या यूं कि वो आदमी अजमत के पर्दे के पीछे हो, या ये कहे अल्लाह कोई फरिश्ता भेजे तो वो फरिश्ता इसे हुक्म से वही पहुंचाए जो अल्लाह चाहे, बेशक वो बुलंदी वाला हिकमत वाला है। और यूं ही हमने तुम्हारी तरफ अपने हुक्म से रूह कुरान की वही भेजी। इससे पहले ना तुम किताब को जानते थे ना शरीयत के अहकाम की तफसील, यानी अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ये कुरान भेजा हज़रत जिब्राइल अलैहि सलाम के थ्रू। इससे पहले उन्हें कोई किताब का नहीं था, कोई शरीयत नहीं पढ़ी, लेकिन हमने कुरान को नूर किया जिससे हम अपने बंदों में से जिससे चाहते हैं राह दिखाते हैं। ये लाइट बन जा रहा है, ये आपको रास्ता दिखाने वाला बन जा रहा है, और बेशक तुम जरूर सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई करते हो और इस अल्लाह के रास्ते की तरफ कि जो कुछ आसमान में है और जो कुछ जमीन में है इसी का है। सुन लो, सब काम अल्लाह ही की तरफ फिरते हैं, याद रखना चाहिए। तमाम काम किसकी तरफ फिरेंगे? अल्लाह की तरफ। आगे सूरत है सूरह ज़ुख़रुफ़, मक्की सूरत है। बेसिकली ये डेकोरेशन है। अभी आप अगर देखें, अभी हमने जितनी सूरतें पढ़ी हैं, हम तसलसल से पढ़े हैं, इन सूरतों की मिजाज एक ही है, जन्नत जहन्नुम, अमाल करोगे ये मिलेगा, ये करेगा ये नहीं करेगा, बीच में छोटे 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 पॉइंट्स हैं। तो ऐसे नहीं लग रहा वाकई हम बाग में घूम रहे हैं, कभी हम एक किस्म का फूल देख रहे हैं, कभी दूसरे किस्म का, कभी किसी फूल को देख के हम डर गए हैं ये कितना खौफनाक है, कभी किसी को देखे दिल कर रहा है उसके पास चले जाएं। सेम यही फीलिंग्स आ रही हैं इस सूरत में। हलाल और इस सूरत में जलाल और जमाल बारी ताला दिखाया गया है। मुशकिन मक्का की गुमराहियों की मुजम्मत की गई है। मूसा और आले फिरौन का थोड़ा सा किस्सा बताया गया है। हजरत ईसा की अजमत बताई गई है। अहले जन्नत और जहन्नुम का जिक्र है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुशकीन मक्का की से कश्मकश के बारे में जिक्र किया गया है। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। हामीम, रोशन किताब की कसम, हमने इसे अरबी कुरान उतारा ताकि तुम समझो, और बेशक वो हमारे पास असल किताब में यकीनन बुलंदी वाला हिकमत वाला है। तो क्या हमने तुमसे कुरान का नजूल इसलिए रोक किया तो क्या हम तुमसे कुरान का नजूल इसलिए रोक दें कि तुम लोग हद से बढ़ने वाले हो तो क्या हम तुमसे कुरान का नजूल इसलिए रोक दें कि तुम लोग हद से बढ़ने वाले हो? और हमने कितने ही नबी पहले लोगों में भेजे और इनके पास जो नबी आया वो इसका मजाक ही उड़ाते थे, तो हमने इनसे ज्यादा कुवत वालों को हलाक कर दिया और पहले लोगों का हाल गुजर चुका है। और अगर तुम इनसे पूछो कि आसमान और जमीन किसने बनाए तो जरूर कहेंगे उन्हें इज्जत वाले इल्म वाले ने बनाया है, जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिछोना किया और तुम्हारे लिए इसमें रास्ते बनाए ताकि तुम राह पाओ, और वो जिसने एक अंदाजे से आसमान में पानी उतारा तो हमने इससे एक मुर्दा शहर को जिंदा फरमाया, यूं ही तुम निकाले जाओगे, और जिसने तमाम जोड़ों को पैदा किया और तुम्हारे लिए कश्तियों और चौपायों की सवारी बनाई ताकि तुम इनकी पीठों पर सीधे होकर बैठो, फिर जब इस पर सीधे होकर बैठ जाओ तो अपने रब का एहसान याद करो और यूं कहो सुभानल्लज़ी सखरा लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुकरिनीन वइन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। सवारी में बैठने की दुआ है तो ये लाजमी पढ़ा करें, ये बेहतरीन हमारे लिए एक तोहफा है, इसको याद कर लें, अपनी गाड़ियों में लटका लें, खुद भी पढ़ें बच्चों को भी पढ़ाएं। और काफिरों ने अल्लाह के लिए इनके बंदों में से टक्कर और काफिरों ने अल्लाह के लिए इनके बंदों में से टुकड़ा औलाद करार दिया, बेशक आदमी खुला ना शुक्रा है, क्या इसने अपने लिए अपनी मखलूक में से बेटियां ली और तुम्हें बेटों के साथ खास किया, और जब इनमें से किसी को इस चीज की खुशखबरी सुनाई जाती है जिसके साथ इसने रहमान को मुतसिफ किया तो वो दिन भर इसका मुंह काला रहता है और वो गम और गुस्से में भरा रहता है। यानी किसी के घर अगर बेटी पैदा हो जाती है वो अल्लाह की तरफ से आती है ना, लेकिन कुछ लोग इतना बुरा मनाते हैं, इतनी गलत बातें करते हैं, और वही अरब के जमाने में चले जाते हैं कि इसको दरगोर कर दिया जाए, उनको बेटियां भा रहती हैं, इनका मुंह काला रहता है, यानी वो गम और गुस्से में भरे रहते हैं और चेहरे की रंगत भी उड़ी रहती है। और क्या वो जिसके जेवर में परवरिश की जाती है वो बहस में साफ बात करने वाली भी नहीं होती? औरतों में पाई जाने वाली दो अमूमी कमजोरियां इसका जिक्र किया गया यहाँ पे। और उन्होंने फरिश्तों को औरतें ठहराया जो कि रहमान के बंदे हैं,
क्या ये कुफार इनके बनाते वक्त मौजूद थे? अब इनकी गवाही लिख ली जाएगी और इनसे जवाब तलब होगा। और इन्होंने कहा, अगर रहमान चाहता तो हम इस फरिश्तों की इबादत ना करते। इन्हें दर हकीकत इसका कुछ इल्म नहीं, वो सिर्फ झूठ बोल रहे हैं। आप गौर करिएगा, इस सूरत में बार बार रहमान का लफ्ज आएगा। या क्या इससे पहले हमने इन्हें कोई किताब दी है जिसे वो मजबूती से थामे हुए हैं? बल्कि उन्होंने कहा, हमने अपने बाप दादा और एक को एक दिन पर पाया और हम इनके नक्शे कदम पर ही राह पाने वाले हैं। और ऐसे ही हमने तुमसे पहले जब किसी शहर में कोई डर सुनाने वाला भेजा तो वहां के खुशहाल लोगों ने यही कहा कि हमने अपने बाप दादा को अपने दीन पर पाया और हम इनके नक्शे कदम की ही पैरवी करने वाले हैं। नबी ने फरमाया, क्या अगरचे मैं तुम्हारे पास इससे बेहतर दीन ले आऊं जिस पर तुमने अपने बाप दादा को पाया? इन्होंने कहा, जिसके साथ तुम्हें भेजा गया है हम इसका इनकार करने वाले हैं। आज भी बहुत से लोग हैं, बहुत सी आंटियां हैं, बहुत से अंकल हैं जिनको आप फैक्ट्स बताते हैं, वो कहते हैं नहीं, मेरी अम्मी तो ये करती थी, मेरे अबू ये करते थे, मेरी दादी ये करती थी। तो ये वही रविश है जो कुफार की थी और हम अपनाते हैं। हमने बिल्कुल बाप दादा की अंधी तकलीद नहीं करनी। तो हमने इनसे बदला लिया तो देखो झुटलाने वालों का कैसा अंजाम हुआ। और जब इब्राहिम ने अपने बाप और अपनी कौम से फरमाया, मैं तुम्हारे बाप बूदों से बेजार हूँ, मगर वो जिसने मुझे पैदा किया तो जरूर वो जल्द मुझे रास्ता दिखाएगा। और इब्राहिम ने इस कलमे को अपनी नस्ल में बाकी रहने वाला कलमा बना दिया ताकि वो रुजू करें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ऐसी जगह पे पैदा हुए जहां पे कोई हक नहीं था। उन्होंने खुद भी तौहीद पे वो ईमान लेकर आए, अपनी नस्लों को भी तो के पास भी तौहीद छोड़ के गए। बल्कि मैंने इन्हें और इनके बाप दादा को दुनिया के फायदे दिए, यहाँ तक कि इनके पास हक और साफ बताने वाले रसूल तशरीफ लाए। और जब इनके पास हक आया तो कहने लगे, ये जादू है और बेशक हम इनके मुनकर हैं। कि क्यों बार बार कहते थे ये जादू है? क्योंकि तकबर था। हक आ गया, समझ भी आ गया, फिर भी नहीं मान रहे, कहते जादू की है, सच्ची बात तो तुम हमारे तरफ नहीं लेकर आए। और कहने लगे, इन दो शहरों के किसी बड़े आदमी पर ये कुरान क्यों ना उतारा गया? क्या तुम्हारे रब की रहमत वो बांटते हैं? दुनिया की जिंदगी में इनके दरमियान इनकी रोजी भी हमने ही तकसीम की है और हमने इनमें एक को दूसरे पर कई दर्जे बुलंद किया है ताकि इनमें एक दूसरे को अपना खादिम बनाए। और तुम्हारे रब की रहमत इससे बेहतर है जो वो जमा कर रहे हैं, और अगर ये बात ना होती तो सब लोग काफिरों की एक जमात हो जाएंगे। तो हम जरूर रहमान के मुनकिरों के लिए इनके घरों की छतें और सीढ़ियां चांदी की बना देते जिन पर वो चढ़ते हैं। तला को कोई फर्क नहीं पड़ता कि काफिरों को जितनी मर्जी दुनिया बन दे दें, चाहे उनके घर की छतें भी क्या कह रहे हैं सोने चांदी की भी बना दें, वो उनके कोई काम नहीं आएंगे। लेकिन क्या हमें फर्क पड़ता है दुनियादारों को? हम उनकी चमक देखे कहते हैं वो तो अमल नहीं कर रहा, उसको इतना कुछ मिल रहा है, मैं अमल भी कर रही हूँ और मैं गरीब की गरीब हूँ। हमें ये चीजें धोखे में नहीं डालनी चाहिए। और इनके घरों के लिए चांदी के दरवाजे और तख्त बना देते जिन पर वो तकिया लगाते, और ये चीजें इनके लिए सोना भी बना देते। और ये जो कुछ है सब दुनियावी जिंदगी ही का सामान है, और आखिरत तुम्हारे रब के पास परहेजगारों के लिए है। और जो रहमान के जिक्र से मुंह फेरे तो हम इस पर एक शैतान मुकर्रर कर देते हैं तो वो इसका साथी रहता है। और बेशक वो शैतीन इनको रास्ते से रोकते हैं और वो ये समझते रहते हैं कि वो हिदायत याफ्ता हैं। गलत रास्ते पे चल रहे होते हैं लेकिन क्या लगता है उनको कि हम तो हिदायत याफ्ता हैं, हम तो अल्लाह के प्यारे हैं। तुम्हें ये चीज नफा नहीं देगी कि तुम सब अजाब में शरीक हो जबकि तुमने जुल्म किया? तो क्या तुम बहरों को सुनाओगे या अंधों को राह दिखाओगे और इन्हें जो खुली गुमराही में है? तो अगर हम तुम्हें ले जाएं तो इनसे हम जरूर बदला लेंगे, या हम तुम्हें दिखा दें जिसका इन्हें हमने जिसका इन्हें हमने वादा दिया है तो हम इन पर बड़ी कुदरत वाले हैं। तो इसे मजबूती से थामे रखो जो तुम्हारी तरफ वही की गई है, बेशक तुम सीधी राह पर हो। हमें भी बताया गया है, ईमान पे रहना चाहते हैं तो इसको मजबूती से थामे रखना है। और ए हबी, बेशक ये कुरान तुम्हारे और तुम्हारी कौम के लिए शर्फ और बुजुर्गी है। और ए लोगों, उनके करीब तुमसे पूछा जाएगा, और जो हमने तुमसे पहले अपने रसूल भेजे इनसे पूछो कि क्या हमने रहमान के सिवा कुछ और माबूद मुकर्रर किए हैं जिनकी इबादत की जाए? और बेशक हमने मूसा को अपनी निशानियों के साथ फिरौन और इसके सरदारों की तरफ भेजा तो मूसा ने फरमाया,
बेशक मैं इसका रसूल हूँ जो सारे जहान का मालिक है। फिर जब वो इनके पास हमारी निशानियां लाया तो जब ही वो इन पर हंसने लगे और हम इन्हें जो निशानियां दिखाते वो अपनी मिसल पहली निशानी से बड़ी होती ही होती, और हमने इन्हें मुसीबत में गिरफ्तार किया ताकि वो बाज आ जाएं। और उन्होंने कहा, ए जादू के इल्म वाले, हमारे लिए अपने रब से दुआ कर उस अहद के सबब जो इसने तुमसे किया है, बेशक हम हिदायत पर आ जाएं। फिर जब हमने इनसे वो मुसीबत टाल दी तो इसी वक्त उन्होंने अहद तोड़ दिया और फिरौन ने अपनी कौम में ऐलान कर दिया, ए मेरी कौम, क्या मिस्र की बादशाहत मेरी नहीं? और ये नहरें जो मेरे नीचे बहती हैं तो क्या तुम देखते नहीं? या मैं इनसे बेहतर हूँ जो मामूली सा आदमी है और साफ तरीके से बातें करता मालूम नहीं होता? अगर ये रसूल है तो इस पर सोने के कंगन क्यों ना डाले गए? क्या इसके पास इसके साथ कितार बनाकर फरिश्ते आते तो फिरौन ने अपनी कौम को बेवकूफ बना लिया तो वो इसके कहने पर चल पड़े? बेशक वो नाफरमान लोग हैं। और जब उन्होंने हमें नाराज किया तो हमने इनसे बदला लिया, तो हमने इन सबको गर्क कर दिया, तो हमने इन्हें अगली दास्तान कर दिया और बाद वालों के लिए मिसाल बना दिया। और जब इब्ने मरियम की मिसाल बयान की गई तो जब ही तुम्हारी कौम इनसे हंसने लगी और कहते हैं, क्या हमारे माबूद बेहतर है या वो ईसा? उन्होंने ये मिसाल तुमसे सिर्फ झगड़ा करने के लिए बयान की है, बल्कि वो झगड़ने वाले लोग हैं। ईसा तो नहीं है मगर एक बंदा जिस पर हमने एहसान फरमाया है, तो हमने इसे बनी इसराइल के लिए एक अजीब नमूना बनाया, और अगर हम चाहते तो जमीन में तुम्हारे बदले फरिश्ते बसा देते। और बेशक ईसा जरूर कयामत की एक खबर है, तो हरगिज कयामत में शक ना करना और मेरी पैरवी करना, ये सीधा रास्ता है, और हरगिज शैतान तुम्हें ना रोके, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। और जब ईसा रोशन निशानियां लाया तो इसने फरमाया, मैं तुम्हारे पास हिकमत लेकर आया हूँ और मैं इसलिए आया हूँ ताकि मैं तुमसे बाज वो बातें बयान कर दूं जिनमें तुम इख्तलाफ रखते हो, और अल्लाह से डरो और मेरा हुक्म मानो, बेशक अल्लाह मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है, तुम इसकी इबादत करो, यही सीधा रास्ता है। फिर वो गिरोह आपस में मुख्तलिफ हो गए, तो जालिमों के लिए एक दर्दनाक दिन का अजाब की खराबी है, वो कयामत ही के इंतजार कर रहे हैं कि इन पर अचानक आ जाए और इन्हें खबर भी ना हो। इस दिन गहरे दोस्त एक दूसरे के दुश्मन हो जाएंगे सिवाय परहेजगारों के दोस्त और करीब आ जाएंगे और वो एक दूसरे को ढूंढेंगे, और बाकी दोस्त क्या हो जाएंगे? और गहरे दुश्मन हो जाएंगे। इनसे फरमाया जाएगा, ए मेरे बंदों, आज ना तुम पर खौफ है और ना तुम गमगीन होगे। वो जो हमारी आयतों पर ईमान लाए और वो फरमाबरदार थे, तुम और तुम्हारी बीवियां जन्नत में दाखिल हो जाएं और तुम्हें खुश किया जाएगा। इन पर सोने की थालियों और जामों के दौर होंगे, और जन्नत में वो तमाम चीजें होंगी जिनकी इनके दिल ख्वाहिश करेंगे और जिनसे आंखों को लज्जत मिलेगी, और तुम इनमें हमेशा रहोगे, और यही वो जन्नत है जिसका तुम्हारे आमाल के सदके तुम्हें वारिस बनाया गया है। यही वो जन्नत है जिसको तुम्हारे आमाल के सदके तुम्हें वारिस बनाया गया है। तुम्हारे लिए इसमें कसरत से फल हैं जिनमें से तुम खाते रहोगे। बेशक मुजरिम जहन्नुम के अजाब में हमेशा रहने वाले हैं, वो कभी इनसे हल्का ना किया जाएगा और वो इसमें मायूस पड़े रहेंगे, और हमने इन पर कुछ जुल्म ना किया। हाँ, वो खुद ही जालिम थे, और वो पुकारेंगे, ए मालिक, तेरा रब हमारा काम तमाम कर दे, यानी हमें मौत आ जाए। वो दरोगा फरमाएगा, तुम्हें तो ठहरना है, बेशक हम तुम्हारे पास हक लाए थे मगर तुम इसे अक्सर हक को नापसंद करने वाले थे। क्या इन्होंने काम पक्का कर लिया तो हम भी अपना काम पक्का करने वाले हैं। क्या वो ये समझते हैं कि हम इनकी आहिस्ता बात और इनकी खुफिया मुशावरत नहीं सुनते? क्या हम ये समझते नहीं है कि अल्लाह हमारी खुफिया बात और मुशावरत नहीं सुनता? क्या वो ये समझते हैं कि हम इनकी आहिस्ता बात और इनकी खुफिया मुशावरत नहीं सुनते? हाँ, क्यों नहीं? और हमारे फरिश्ते इनके पास लिख रहे हैं। कौन लिख रहा है? करामन कातिबीन लिख रहे हैं। तुम फरमाओ, एक नामुमकिन बात को फर्ज करके कहता हूँ कि अगर रहमान के कोई बेटा होता तो सबसे पहले मैं इसकी इबादत करने वाला होता। आसमान और जमीन का रब, अर्श का मालिक, इन बातों से पाक है जो काफिर बयान करते हैं। तो तुम इन्हें छोड़ दो कि बेहुदा बातें करें और खेलें, यहां तक कि अपने इस दिन को पा लें जिसका इनका वादा किया जा रहा है। ये है इस्तदराज के अल्लाह ताला ने इनको छोड़ दिया। पहले अल्लाह ने उनको दिया, फिर झिझोड़ा, फिर उनको और ज्यादा दिया, और फिर रस्सी
खींची और फिर एक वक्त आया जब उन्होंने बिल्कुल इनकार कर दिया। अल्लाह ने अब क्या कहा, अल्लाह ने कहा छोड़ दो, बेहुदा बातें करें, गंदी महफिलों में जाएं, जो मर्जी वो करें, अब उस दिन का इंतजार करें जिस दिन का वादा किया जाता है और वही आसमान वालों का माबूद है और जमीन वालों का माबूद है और वही हिकमत वाला इल्म वाला है और वो अल्लाह बड़ी बरकत वाला है जिसके लिए आसमान और जमीन की और जो कुछ इसके दरमियान है सबकी बादशाही है और कयामत का इल्म इसी के पास है और तुम्हें इसकी तरफ फिरना है। और कुफार जिनको अल्लाह के सिवा पूछते हैं वो शिफात का इख्तियार नहीं रखते। हाँ, शिफात का इख्तियार इन्हें है जो हक की गवाही दें और इल्म रखें। शिफात जरूर होगी, जरूर बहुत से लोग भी मुंतखब किए जाएंगे शिफात करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिफात करेंगे, लेकिन किन की जो कि हक की गवाही देते हैं और इल्म रखते हैं उनकी शिफात किसको मिलेगी, जो ईमान रखेंगे और अमले सौले करेंगे। और अगर तुम इनसे पूछो इन्हें किसने पैदा किया तो जरूर कहेंगे अल्लाह ने, तो कहां औंधे जाते हो। रसूल के इस कहने की कसम कि ए मेरे रब, ये लोग ईमान नहीं लाते, तो इनसे दरगुजर करो और फरमाओ सलाम उन बस सलाम है, तो अनकरीब जान जाएंगे। आगे है जी सूरत हमारी सूरत दुखान। दुखान जो है ये क़यामत के दिन की एक निशानी है कि एक धुआं उठेगा जिससे पूरी जमीन भर जाएगी, उसको भी दुखान कहते हैं। ये मक्की सूरत है, इसमें अल्लाह ताला की अजमत बयान की गई है और शबे कदर की कितनी बरकत है और शबे कदर आएगी, उस दिन तकदीरों के फैसले होते हैं इस बात के बारे में बताया गया है। आले फिरौन पर अजाब के बारे में बताया गया है, जहन्नुम और जन्नत का जिक्र है इस सूरत में। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। हामीम वल किताबिल मुबीन, हामीम हरूफ मुकत्तात, इस रोशन किताब की कसम बेशक हमने इसे बरकत वाली रात में उतारा। कुरान पाक किस महीने में नाजिल हुआ था, रमजान में, और अल्लाह कह रहे हैं बरकत वाली रात, ये कौन सी रात है, ये शबे कदर का जिक्र हुआ इधर। इस और हम बेशक हमने इसे बरकत वाली रात में उतारा, बेशक हम डर सुनाने वाले हैं, इस रात में हर हिकमत वाला काम बांट दिया जाता है, हमारे पास के हुक्म से बेशक हम ही भेजने वाले हैं, तुम्हारे रब की तरफ से रहमत है, बेशक वही सुनने वाला जानने वाला है। इस दिन फैसले किए जाते हैं किस्मतों के, इस दिन फरिश्तों को बताया जाता है कि किसकी रूह कब्ज करनी है, कौन पैदा होगा, किसके साथ क्या मामला करना है, ये वो रात है। अभी ताक रातें आएंगी, अपनी एनर्जी को बचा के रखें और उन रातों में कहते हैं जी जान की बाजी लगा दें कि अल्लाह ताला को मना लें। वो रब है आसमानों और जमीन और जो कुछ इसके दरमियान है सबका, अगर तुम यकीन रखने वाले हो, इसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो जिंदगी देता है और मौत देता है, वो तुम्हारा रब और तुम्हारे अगले बाप दादा का रब, बल्कि वो काफिर शक में पड़े खेल रहे हैं। तो तुम इस दिन के मंतजर रहो, तब आसमान से एक जाहिर धुआं लाएगा जो लोगों को ढांप लेगा, ये एक दर्दनाक अजाब है। धुआं जब होता है ना इतनी सफोकेशन हो जाती है, सांस नहीं आ रहा होता। अगर किसी ने फायर का या आग का एक्सपीरियंस किया हो तो इतना गंदा धुआं होता है कि नजर भी कुछ नहीं आता, सांस भी नहीं आती और एक अजीब सी हालत होती है। तो ये एक वो धुआं है जो उठेगा जब कुछ नजर नहीं आएगा, जो लोगों को ढांप लेगा, ये एक दर्दनाक अजाब है, ये एक अजाब की किस्म होगी। अल्लाह ताला हम सबको बचाए, अल्लाह हमें किसी भी फितने किसी भी आजमाइश आने से पहले अपने पास बुला ले। इस दिन कहेंगे ए हमारे रब, हमसे अजाब दूर कर दे, हम ईमान लाते हैं, इनके लिए नसीहत मानना कहाँ होगा, हालांकि इनके पास साफ बयान फरमाने वाले रसूल तशरीफ ला चुका। फिर वो इसे मुंह फेरेंगे और कहने लगे ये तो सिखाया हुआ एक दीवाना है, हम कुछ दिनों के लिए अजाब दूर करने वाले हैं, बेशक तुम फिर लौटने वाले हो। इस दिन को याद करो जब हम सबसे बड़ी पकड़ पकड़ेंगे, बेशक हम बदला लेने वाले हैं और बेशक हमने इससे पहले फिरौन की कौम को जांचा और इसके पास एक मौजिज रसूल भेज तशरीफ लाया। कौन आए थे जी, और कहा कि अल्लाह के बंदों को मेरे हवाले कर दो, किसको हवाले कर दो, बनी इसराइल को, जाग दे सारे अटेंटिव, अल्लाह के बंदों को मेरे हवाले कर दो, बेशक मैं तुम्हारे लिए इमानत वाला रसूल हूँ, और ये कि अल्लाह के मुकाबले में सरकशी ना करो, बेशक मैं तुम्हारे पास रोशन दलील आता हूँ और मैंने इस किताब से अपने रब तो रब और तुम्हारे रब की पनाह ली कि तुम मुझे संसार करो, और अगर तुम मुझ पर यकीन ना करो तो मुझसे अलग हो जाओ। तो इसने अपने रब से दुआ की कि ये मुजरिम है, तो हमने फरमाया
कि मेरे बंदों को रातों रात लेकर निकल जाओ, जरूर तुम्हारा पीछा किया जाता है, और दरिया को जगह जगह से खुला हुआ छोड़ दो, बेशक वो लश्कर गर्क कर दिया जाएगा। वो कितने बाग और चश्मे छोड़ गए और खेत और उमदा मकानात और नेमतें जिनमें वो ऐश करने वाले थे, हमने यूं ही किया और इन चीजों का दूसरी कौम को वारिस बना दिया। इतने बड़े बड़े अमीर लोग देखे हैं मैंने, जब वो मरे तो वही 6 गज की कब्र, वही 2 कपड़े और बस छोड़ दिए गए। जितनी चीजें थी वो पीछे रह गई, और इंसान क्या पूरी जिंदगी इसी के पीछे नहीं भागता रहता? मेरा घर बन जाए, मेरे बैंक अकाउंट में इतने पैसे हो जाए, तो अगर आपको मौत आ जाएगी क्या कुछ भी आपके साथ जाएगा? नहीं जाएगा। मेहनत उसमें करनी, किसमें करनी है? आखिरत में, कि हमारे आमाल हों। तो इन पर आसमान और जमीन ना रोए और ना इन्हें मोहलत दी गई। कहते हैं जिस जगह पे इंसान बैठ के इबादत करता है ना, नमाज करता है, जिक्र करता है, जब वो दुनिया से चला जाता है वो जगह भी रोती है कि अल्लाह का प्यारा बंदा चला गया है। तो जो लोग ऐसे नहीं होते, जब वो चले जाते हैं तो ना आसमान रोता है ना जमीन उनके लिए रोती है। और बेशक हमने बनी इसराइल को रुसवा को नजाब से निजात बख्शी, फिरौन से बेशक वो मुतकब्बिर हद से बढ़ने वालों में से था, और बेशक हमने इन्हें जानते हुए इस जमाने वालों पर चुन लिया, और हमने इन्हें वो निशानियां अता फरमाई जिनमें वाज़े इनाम था। बेशक ये कुफारे मक्का जरूर कहते हैं बेशक मौत तो सिर्फ हमारी पहली मौत ही है और हम उठाए ना जाएंगे, अगर तुम सच्चे हो तो हमारे बाप दादा को ले आओ। क्या वो बेहतर है या तबी नामी बादशाह की कौम? इस आयत में जिस तबी का जिक्र किया है, ये तबी हुमैरी है, ये खुद मोमिन और यमन के बादशाह थे, लेकिन इनकी कौम काफिर थी। इस तबी ने मदीना मुनव्वरा बसाया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गायबाना खत लिखकर लोगों के सुपुर्द किया था कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा गर हों तो मेरा ये खत पेश कर दिया जाए। और इससे पहले वाले लोग, हमने इन्हें हलाक कर दिया, बेशक वो मुजरिम लोग थे, और हमने आसमान और जमीन और जो कुछ इसके दरमियान है सबको खेल के तौर पर नहीं बनाया, हमने इन्हें हक के साथ ही बनाया है, लेकिन इनमें से अक्सर लोग जानते नहीं। बेशक फैसले का दिन इस सब का मुकर्रर किया हुआ है, जिस दिन कोई दोस्त किसी दोस्त से कुछ काम नहीं आएगा। आज हम दोस्तों के लिए कितना कुछ करते हैं, मामा से झूठ बोल लेंगे, बातें छुपा लेंगे, कोई गलत काम कर लेंगे, और बार बार अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, कोई दोस्त किसी दोस्त से कुछ काम नहीं आएगा और ना इनकी मदद की जाएगी, मगर जिस पर अल्लाह मेहरबानी फरमाए, बेशक वही इज्जत वाला मेहरबान है। बेशक जकूम का दरख्त गुनाहगारों की खुराक है, अल्लाहुम्मा ला तजल्ना मिनहुम, गले हुए तांबे की तरह पेटों में जोश मारता होगा, जैसा खोलता हुआ पानी जोश मारता है, इसे पकड़ो फिर सख्ती के साथ इसे भड़कती आग के दरमियान की तरफ घसीटे दरमियान की तरफ घसीटते ले जाओ, फिर इसके सर के ऊपर खोलते पानी का अजाब डालो, अल्लाहुम्मा ला तजल्ना मिन। चक तू तो बड़ा इज्जत वाला करम वाला है, मुंह में ठूसा जाएगा, चक तू तो बड़ा इज्जत वाला था, तू तो बड़ा करम वाला था, बेशक ये वो है जिसमें तुम शक करते थे, बेशक डर वाले अमन वाली जगह में होंगे। कौन डर वाले? जो दुनिया में डरते थे, बुरे काम करते हुए डरते थे, दोस्तों को कहते थे नहीं नहीं मैं अपनी मम्मी से झूठी बोलती, मैं ये काम नहीं करी, जो गलत महफिलों में नहीं डाल जाते थे, बेशक डर वाले अमन वाली जगह में होंगे, बागों और चश्मों में बारीक और मोटे रेशम के लिबास पहने होंगे, एक दूसरे के आमने सामने होंगे, यूं ही होगा, और नहायत सेहा और रोशन बड़ी आंखों वाली औरतों से हम इनके निकाह करेंगे, और वो जन्नत में बेखौफ होकर हर किस्म का फल मेवा मांगेंगे, इसमें पहली मौत के सिवा फिर मौत का जायका ना चखेंगे। यानी एक ही मौत जो दुनिया में आएगी, एक ही तकलीफ जो उनको दी जाएगी, उसके बाद उन्हें कोई तकलीफ ना दी जाएगी। अल्लाह हम सबको इसका वारिस बनाते हैं, आमीन। और अल्लाह ने इन्हें आग के अजाब से बचा लिया, तुम्हारे रब के फजल से यही बड़ी कामयाबी है। तो हमने इस कुरान को तुम्हारी जबान में आसान कर दिया ताकि वो नसीहत हासिल करें। या अल्लाह अरबी को हमारे लिए आसान कर दे, हमें सीखना आसान कर दे, कुरान को पढ़ना समझना हमारे लिए आसान कर दे। तो तुम इंतजार करो, बेशक वो भी इंतजार कर रहे हैं। आगे है सूरह जासिया। हामीम, किताब का उतारना। आगे है सूरह जासिया, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। हामीम, किताब का उतारना इस अल्लाह की तरफ से है जो इज्जत वाला हिकमत वाला है। बेशक ईमान वालों के लिए आसमानों और जमीन में निशानियां हैं, और तुम्हारी पैदाइश में और जो जानवर वो जमीन में फैलाता है इसमें यकीन करने वालों के लिए निशानियां हैं, और रात और दिन की तब्दीलियों में, और इसमें जो अल्लाह के आसमान
जो अल्लाह ने आसमान से रिस्क के सबब बारिश उतारी तो इसमें जमीन को इसके मरने के बाद जिंदा किया, और हवाओं की गर्दिश में अकलमंदों के लिए निशानियां हैं। ये अल्लाह की आयतें हैं जो हम तुम पर हक के साथ पढ़ते हैं, फिर लोग अल्लाह और इसकी आयतों को छोड़कर कौन सी बात पर ईमान लाएंगे। ये वही बात होगी जब अल्लाह ने शुरू में इस दूसरे पारे 24 पारे के शुरू में कहा था कि हमें तुम्हारे लिए काफी नहीं, तुम्हारे पास आयतें आगे तुम भी चुटलाते हो, अभी भी तुम्हें समझ नहीं आ रही। हर बड़े बोहतान बांधने वाले गुनाहगार के लिए खराबी है, जो अल्लाह की आयतों को सुनता है, इसके सामने पढ़ी जाती हैं, फिर तकब्बुर करते हुए जिद पर डट जाता है, गोया इसने इन आयतों को सुना ही नहीं। तो ऐसे को दर्दनाक अजाब की खुशखबरी सुना दो, और जब इसे हमारी आयतों में से किसी का इल्म होता है तो इसे हंसी बना लेता है। इनके लिए जलील कर देने वाला अजाब है, इनके पीछे जहन्नुम है, और इसका कमाया हुआ माल इन्हें कुछ काम ना देगा और ना वो जिन्हें अल्लाह के सिवा इन्होंने मददगार बना रखा है, और इनके लिए बड़ा अजाब है। ये अजीम हिदायत है, और जिन्होंने अपने रब की आयतों को ना माना इनके लिए सख्तर अजाब है, ना दर सख्तर अजाब में से दर्दनाक अजाब है। सिर्फ अजाब नहीं उन्हें मिलेगा, दर्दनाक अजाब मिलेगा। और ये आयतें पढ़ते हुए इतना खौफ भी आता है कि हम अपने इर्द गिर्द बहुत से ऐसे चेहरे देखते हैं जिनको आयतें बता भी की लेकिन वो क्यों नहीं मानते, तकब्बुर और जिद, और बहस करते हैं, इंटेलेक्चुअल बातें करके कहते हैं कि ये बात हो ही नहीं सकती। उनके लिए अल्लाह ताला ने दर्दनाक अजाब रखा है। अल्लाह ताला हमारे तमाम रिश्तों को, तमाम लोगों को महफूज रखे इससे। ये अजीम हिदायत है, और जिन्होंने अपने रब की आयतों को ना माना इनके लिए सख्तर अजाब में से दर्दनाक अजाब है। अल्लाह वही है जिसने दरिया को तुम्हारे ताबे कर दिया ताकि इसके हुक्म से इसमें कश्तियां चलें, और ताकि तुम इसका फजल तलाश करो, और ताकि तुम शुक्रगुजार बन जाओ। और जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है, सबका सब अपने रब से, सबका सब अपनी तरफ से तुम्हारे काम में लगा दिया, बेशक इसमें सोचने वालों के लिए निशानियां हैं। ये जो सूरज और चांद निकल रहे हैं किसको फायदा दे रहे हैं? ये जो नबातात निकल रहे हैं, फल निकल रहे, फ्रूट चार्ट जो हम खा रहे हैं, किसको फायदा दे रही है? हमें। तो ईमान वालों से फरमाओ कि इन लोगों से दरगुजर करें जो अल्लाह की के दिनों की उम्मीद नहीं रखते, ताकि अल्लाह एक कौम को इनकी कमाई का बदला दे दे। जो नेक काम कर दे तो अपनी जात के लिए ही करता है, और जो बुराई करे तो वो इसी पर है। कोई ऐसा कैरेक्टर है जो बार बार आपको पोक करता है, आपको पिंच करता है, आपको इरिटेट करता है, लिख के लगा लें। क्योंकि हम बहुत ज्यादा एग्रेसिव होकर ना, या रिएक्शन के तौर पर हम क्या करते हैं, हम कोई गलत बात कर देते हैं। तो अगर कोई बुराई कर रहा है तो वो किसके लिए? उसके अपने लिए। और अगर मैं सबर कर रही हूँ, अच्छाई कर रही हूँ, तो वो किसके लिए? वो मेरे लिए है। फिर तुम अपने रब की तरफ ही लौटाए जाओगे। और बेशक हमने बनी इसराइल को किताब और हुकूमत और नबूवत अता फरमाई, और हमने इन्हें सुथरी रोजियां दी, और इन्हें इनके जमाने वालों पर फजीलत बख्शी, और हमने इन्हें इन काम की रोशन दलीलें दी। तो उन्होंने अपने पास इल्म आ जाने के बाद ही आपस के हसद की वजह से इख्तलाफ किया। इख्तलाफ किसकी वजह से होता है? हसद की वजह से, क्योंकि दोनों पार्टियां झुकना ही नहीं चाहती। कोई भी नहीं चाहता कि कहे कि मैं कम हूं या वो कम है। बेशक तुम्हारा रब कयामत के दिन इनके दरमियान इस बात का फैसला कर देगा जिसमें वो इख्तलाफ करते थे। फिर हमने आपको इस मामले यानी दीन के उम्दा रास्ते पर रखा, तो तुम इसी रास्ते पर चलो, और नादानों की ख्वाहिशों के पीछे ना चलना। बेशक वो अल्लाह के मुकाबले में तुम्हें कुछ काम ना देंगे, और बेशक जाने में एक दूसरे के दोस्त हैं, और अल्लाह परहेजगारों का दोस्त है। अल्लाह इतनी बड़ी बात मेरे अल्लाह ने कर दी कि अगर तुम परहेज करोगे, परहेजगारों में होगे, तो मैं तुम्हारा दोस्त बन जाऊंगा। और अल्लाह से बेहतर दोस्ती किसकी हो सकती है? किसी की भी नहीं। अल्लाह को दोस्त बनाना है, परहेजगारी इख्तियार करें। ये कुरान लोगों के लिए आंखें खोल देने वाली निशानियां और यकीन रखने वालों के लिए हिदायत और रहमत है। क्या जिन लोगों ने बुराइयों का इर्तकाब किया वो ये समझते हैं कि हम इन्हें इन जैसा कर देंगे जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे काम किए? क्या इनकी जिंदगी और मौत बराबर होगी? वो क्या ही बुरा हुक्म लगाते हैं। और अल्लाह ने आसमान और जमीन को हक के साथ बनाया, और ताकि हर जान को इसकी कमाई का बदला दिया जाए, और इन पर जुल्म नहीं होगा। भला देखो तो, वो जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना खुदा बना लिया
और अल्लाह ने इसे इल्म के बावजूद गुमराह कर दिया, इसके कान और दिल पर मोहर लगा दी और आंखों पर पर्दा डाल दिया, तो अल्लाह के बाद इसे कौन राह दिखाएगा? तो क्या तुम नसीहत हासिल नहीं करते? और जिन्होंने कहा जिंदगी तो सिर्फ हमारी दुनिया की जिंदगी ही है, हम मरते हैं और जीते हैं और हमें जमाने ही हला करता है, और इन्हें इसका कुछ इल्म नहीं, वो सिर्फ गुमान दौड़ाते हैं, यानी गुमान की अपनी सेल्फ क्रिएटेड बातें जो है वो करते रहते हैं। और जब इन पर हमारी रोशन आयतें पढ़ी जाती हैं, जो इनकी जवाबी दलील सिर्फ ये होती है कि कहते हैं कि अगर तुम सच्चे हो तो हमारे बाप दादा को ले आओ, तुम फरमाओ अल्लाह तुम्हें जिंदगी देता है, फिर वो तुम्हें मारेगा, फिर तुम सबको कयामत के दिन इकट्ठा करेगा जिसमें कोई शक नहीं, लेकिन बहुत आदमी नहीं जानते, और आसमानों और जमीन की सल्तनत अल्लाह ही के लिए है, और जिस दिन कयामत कायम होगी इस दिन बातिल वाले खसारा पाएंगे, और तुम हर गिरोह को जानों के बल गिरे हुए देखोगे, हर गिरोह अपने अमाल नामे की तरफ बुलाया जाएगा और कहा जाएगा आज तुम्हें तुम्हारे अमाल का बदला दिया जाएगा, ये हमारा लिखा हुआ है जो तुम पर हक बोलता है, बेशक हम लिखते रहते थे जो तुम किया करते थे। सब कुछ अल्लाह ताला लिख रहा है जो हम कर रहे हैं, और फिर हम फिर भी एक्सक्यूजेस देंगे और फिर हम फिर भी नहीं मानेंगे। तो वो जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे काम किए, इनका रब इन्हें अपनी रहमत में दाखिल फरमाएगा, यही खुली कामयाबी है, फौजुल मुबीन, खुली कामयाबी है। और जो काफिर हुए इनसे फरमाया जाएगा क्या तुम्हारे सामने मेरी आयतें ना पढ़ी जाती थी तो तुम तकबर करते थे और तुम मुजरिम लोग थे, और जब कहा जाता कि बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है और कयामत में कोई शक नहीं तो तुम कहते थे हम नहीं जानते कयामत क्या चीज है, हमें तो यूं ही कुछ गुमान सा होता है और हमें यकीन नहीं है, और इनके लिए इनके अमाल की बुराइयां खुल जाएंगी और इन्हें वही अजाब घेर लेगा जिसकी वो हंसी उड़ाते थे, और फरमाया जाएगा आज हम तुम्हें छोड़ देंगे जैसे तुमने अपने इस दिन के मिलने को भुलाया हुआ था, और तुम्हारा ठिकाना आग है और तुम्हारा कोई मददगार नहीं, ये इसलिए है कि तुमने अल्लाह की आयतों का ठट्टा मजाक बनाया और दुनिया की जिंदगी ने तुम्हें फरेब दिया, तो आज ना वो आग से निकाले जाएंगे और ना इनसे अल्लाह को राजी करने का मुतालबा होगा। तो कितनी प्यारी आयत आगे है, फलिल्लाहिल हम्दु रब्बिस समावाती व रब्बिल अर्दी रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह ही के लिए सब खूबियां हैं, जो आसमान का रब है और जमीन का रब है, सारे जहान का रब है, और आसमान और जमीन में इसी के लिए बड़ाई है, और वो ही इज्जत वाला हिकमत वाला। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से हमने اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا الله يا غفور الرحيم يا أرحم الراحمين یا میرے پیارے اللہ تو نہایت رحمان نہایت رحم کرنے والا ہے، یا اللہ ہم تیری رضا کے لیے تیرے کلام کو پڑھنے کے لیے سیکھنے کے لیے سننے کے لیے اس محفل میں آئے ہیں، یا اللہ ہمارا یہاں پہ آنا بیٹھنا پڑھنا سیکھنا پڑھانا قبول اور مقبول فرمانا، یا اللہ ہم سے پڑھاتے ہوئے جو غلطی ہو گئی بتاتے ہوئے جو غلطی ہو گئی یا اللہ اس میں میری پکڑ نہ کرنا، یا اللہ ہم سب کی نیتوں کو خالص کر دینا، ہماری نیت خالص تیری رضا ہو، یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جانا، یا اللہ جسے تو راضی ہو گیا اسے سب سے بڑی کامیابی مل گئی، یا اللہ ہم سب کو کامیاب کرنا، یا اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر کرنا، یا اللہ ہمیں اس حال میں موت آئے کہ تو ہم سے راضی ہو جائے، یا اللہ ہمیں جنتوں میں باغات میں اور جتنی نعمتیں ہم نے بھی تیرے کلام میں پڑھی ہیں ان سب میں داخل کرنا، یا اللہ وہ بہترین جگہ ہوگی، یا اللہ ہمیں دنیا میں اچھے دوست اچھے قرابت دار نصیب فرمانا، یا اللہ تمام برے دوست برے لوگ ہم سے دور کر دینا، یا اللہ ہمیں ہماری اولادوں کو ہماری آنے والی نسلوں کو دین پہ قائم رکھنا، دین میں تیرا نام لیوا رکھنا، یا اللہ ہم سب سے دین کا بہترین کام کرا لینا، یا اللہ ہمیں حج اور عمرے کی سعادت نصیب کرنا، یا اللہ ہمیں صحت دینا ہم بہترین طریقے سے تمام روزے رکھ سکیں، یا اللہ ہمارا خاتمہ بالخیر کرنا، یا رب العزت یا غفور الرحیم یا ارحم الراحمین، جتنے بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرمانا، یا اللہ سحر باچی کی پوتی کو صحت کاملہ عطا فرمانا، یا اللہ اس ننی سی بچی کے لیے آسانیاں کرنا، یا اللہ ان کے ماں باپ کو زائد آزمائش سے بچانا، اللہ جتنے لوگ بیمار ہیں انہیں صحت دینا، جس نے مجھے جو جو دعا کہی ہے اللہ تمام لوگوں کی جائز خواہشات کو پورا کرنا،
या रब्बुल इज्जत, जो बच्चे तरावियां पढ़ा रहे हैं उनके लिए आसानी करना, या अल्लाह उनकी इस मंजिल को आसान करना, या अल्लाह जो दुआएं मांगी हैं वो कबूल फरमाना, जो ना मांग सके वो भी कबूल फरमाना। आमीन सुमामीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। आमीन या रब्बुल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जज़ाकअल्लाह कसीरा। अस्सलामु अलैकुम।